tendency it starts ringing actually. Okay, we are live. Good evening, everybody. Good evening, good day. Welcome to the first podcast, first episode of the Abhijit Chawda podcast. Today we have a very special guest with us, Anuj Dhar, a very acclaimed writer, very acclaimed investigative journalist, and he is known for writing several books on various mysteries and cover-ups that the Indian government has done in the 20th century. And the list of books is down in the description below, and his channel is also linked in the description below. So I would encourage everybody to look into that. So Anuj, thank you so much for doing this. It's great to have you here. Can you hear me? Looks like we have lost the audio. Your mic is muted. No, it was happening actually at my end, so I was concerned about that. So I was trying to fix things. Thank you for having me here, Naim. I've been, in a sense, fan of yours. You know, the way you present history. History, as I, you know, when we were in school, of course, you would recall it was a very boring subject for us because the way it was taught to us. So it's thanks to you and others, you know, who have made the whole thing look so interesting. And the good thing about you, what I admire about you, that in just you know, little time, you put so much of data, and yet it's very interesting and intriguing. So I'm very glad to be, you know, joining you. And this is a sign of time that, you know, even these matters which were not discussed earlier, you know, publicly, in hushed tones, we all have always been discussing these, you know, as you said, yes, great mysteries. And I'm focused only on two, Subhash Bose and Netaji, Netaji and Shastriji. No third mystery for me. And so, like, but yes, this is like fantastic, you know, that today we are in this age and time. Who would have imagined way back, let's say, 1970s, or a time will come that people would, in future, in 2020 or 21, they would be discussing these issues. I mean, at least you and I can claim to have some sort of connect, indirect, even if it's like my Mamaji was there when Lal Bahadur Shastri's body was, you know, he saw the body, he was among, you know, lakhs of people. So I at least have a connect. My Mama told me when I was in the book, I saw this is what was there. But people who are mostly who are listening to you and me are four youngs, and yet they have so much of interest and fascination. And one thing I get so much of career out of it, that it's mostly young people who are taking interest in these matters, and which is very encouraging for us. It is, yes, and it is. They are the future of the country. Our generation is not very keen on history, and because probably it was the way it was taught to us. True. Right. So let me start with the first question. How did you get involved in the Lal Bahadur Shastri mystery? How did you decide to investigate this? What's the backstory in brief? The backstory goes back to Subhash Chandra Bose. Actually, then I'll have to start with the Netaji things, not about Subhash, you know, Shastriji. I grew up in locality not very far from North Block and South Block, among Babu's colony and so on and so forth. So, like, back, like, in the, any, all the time, you know, people were discussing these, you know, they, I mean, if you have interest in history and politics and so on and so forth, people would discuss all these things, you know, there's a great mystery about Atlantis, you know, people talk about UFOs and, you know, so on and so forth. Then in India, people, you know, everybody talked about Lal Bahadur Shastri's death and Subhash Chandra Bose's death. There were rumors about Netaji being in, you know, some Siberian prison and all kind of, you know, claims. So these are being discussed. So my connection to this case was, of course, Netaji, because my grandfather was part of British Indian Army. I see. And he happened to fight against Subhash Chandra Bose. He was, because he was part of the British Indian Army. So I learned from my own, you know, family folklore. So that, you know, India's becoming free has to do with Subhash Bose, not with Gandhiji and someone. That's what I understood, because this my grandfather went and they were sent to Kohima, refused to fight, because once they came to know there are people on the other side that are Indians. They were not told they're going to fight, you know, Subhash Chandra Bose, you have to fight Japanese. They were told something else. Anyway, so I was in Hindustan Times, and a colleague of mine came up with this idea of doing an inquiry into Subhash Chandra Bose's case. So this is how I started. It was purely a journalistic venture. And while I was doing, researching about Subhash Chandra Bose, meeting people, invariably every third person would tell me about the Lal Bahadur Shastri case. In fact, the members of the family, you know, linked the entire issue of Shastri's death to Subhash Chandra Bose's case as well. So this was a starting point. And then over a period of time, you know, I and my friends got together. We formed a group called Mission Netaji, and we thought of making use of the Right Information Act. And we filed multiple applications, not only in India, but even abroad, in England and America also. We obtained a lot of information.
Then I thought in 2009 that I should also file an application concerning Lal Bahadur Shastri's death. So I was the first person who filed an application under the RTI seeking information about Shastriji. So essentially my interest, my association with the Lal Bahadur thing, you know, Shastri thing happened because of the Netaji show. Otherwise, as a child, all of us were aware, and in the same breath, we used to discuss both these great mysteries of our history. And over a period of time, and now recently, a great boost happened because, you know, I did an article, but Shastriji issue was never that big when compared to the Subhash Bose case, because in the case of Subhash Chandra Bose, we've had commissions of inquiries, we have so much of, you know, information by way of declassification and so on and so forth. Shastriji was like a blank page. There was nothing there, absolutely. Now, suddenly, you know, Vivek Agnihotri comes in the picture and he said, wants to make a film. He contacted me and I was very happy to, you know, give some information to him. And then I thought, kid, now that a movie is going to be out about Lal Bahadur Shastri's, death, it makes sense to write a book about it so that people know about it. So I quickly wrote this book, Your Prime Minister is Dead, which I believe you have read it. You have read. Yes. Yes. And that's how it is. So this is the only book on this issue. In fact, there's no other book which will tell you the entire story. At least in the case of Subhash Chandra Bose, there are people who have written other books. I mean, I would say that ours is the best, but still there are people who have their own, you know, theories and they've written books. Shastriji, there's nobody has done a book about it. I'm the only one. So number one in the field of one, I am as so far as Shastriji death case is concerned, unfortunately. Right. So today is January 10, 2022. And on January 10, 1966, it happened to be, unfortunately, the last full day of Shastriji's life. Yes. Yes. And in fact, very early in the morning, he died, right? Yeah. Yes. But actually, Tashkent is like half an hour behind our time, because it's like 9 o'clock to 8:30, you know, in Tashkent. Now, Shastriji, you know, we all know about what happened on that day, but what really happened at this ceremony was signed about 4 o'clock. And 8 o'clock, they had some kind of banquet for the leaders of India and Pakistan. And we had an entire, bahut bada team yahan se gaya tha. 60-65 log yahan se gaye the. Home Secretary, Foreign Secretary, Foreign Minister, Home Minister, apne hamare apne wahan ke hamare ambassador sahab, sab log wahan pe the. So Shastri ji was very visible. He was very energetic. Whatever, like he was, you know, smiling, chatting up with people. He was very energetic. Of course, the Prime Minister has to be energetic. Then we are now speaking at 9 o'clock plus. About 10 o'clock, Shastriji came back from the banquet to the, you know, the dacha or the country villa where he was staying. So Shastri, as we have seen all his pictures and photographs, there are essentially in Tashkent taken in around 4 o'clock. So about 10 o'clock, he comes to this dacha, received by his, you know, personal staff. Us zamane mein to SBG wagera kuch tha nahi. Ek R. Kapoor the, IB ke joint director the. Wo unke security in charge the, ek unke doctor sahab the saath mein, ek unka attendant tha, personal valet. अपना रामनाथ और बाकी दो तीन सरकारी उनके असिस्टेंट वगैरह उन साथ में उनके साथ और दो तीन कुक वहाँ पे थे. एक इंडियन कुक था, बाकी एक दो तीन रशियन कुक थे वहाँ पे. तो दाचा एक फ्लोर कमरा था, पूरा अलग से विला उनको दे रखा था वहाँ पे. इंडियन डेलीगेशन जो था वो सारा आपका वहाँ पे एक जो होटल जो था उसमें ठहरे हुए थे. तो शास्त्री जी वॉज गिवन अ विला. आई बिलीव इवन अयूब खान वॉज गिवन अ डिफरेंट विला. वहाँ पर आते हैं, उनको लोग रिसीव करते हैं. दिस इज ऑन 10 o'clock एट नाइट ताशकंद. उससे वो पूछता है हमसे, उनका जो अटेंडेंट है, कि आपको कुछ खाना है. शास्त्री जी वाज लाइक प्रॉब्ली ही हैड हैड समथिंग टू ईट. फर्स्ट ही सेड नो, देन ही सेड नो, आप कुछ छोटा मोटा खिला दीजिए. तो फिर वो अंदर किचन में जाते हैं, वो थोड़ा सा आलू पालक का सब्जी उनको, ही वाज अ फ्रूगल ईटर, तो वो लेकर के वो उनको दी जाती है. देन अराउंड 10:20, 10:30 के आसपास में उनको भारत से फोन आते हैं, उनको ऑफिस का फोन आता है पहले कि कल कैसे आना, बिकॉज नेक्स्ट डे वाज सपोज्ड टू, दैट मींस 11th ही वाज सपोज्ड टू फ्लाई बैक टू इंडिया. और उस टाइम पे आपको पता है टेलीफोन भी कैसे थे, बिल्कुल ट्रंक कॉल टाइप, बड़ी अजीब अजीब सी आवाज आती थी. तो आवाज खराब थी. फिर उसके बाद में एक ऑफिस के बाद में फिर उनका फोन घर से आता है, और वो घर से वो शास्त्री जी वांटेड टू टॉक टू हिज ओन, यू नो, पीपल फ्रॉम, क्योंकि उस जमाने में तो ये था नहीं, कोई हमारा कोई ब्रेकिंग न्यूज टाइप थी नहीं, चैनल थे नहीं, कुछ नहीं था. तो उनको नहीं मालूम कि इंडिया में लोगों का रिएक्शन क्या है. तो थोड़ा सा फीलिंग लेना चाहते थे कि भाई वहाँ पे सिचुएशन क्या है, लोग कैसे उसको ले रहे हैं, कैसे वो लोग कर रहे हैं. वो बात करना चाहते थे अपनी मिसेज के साथ में, बट प्रॉब्ली देयर वाज सम डिस्टर्बेंस एंड शी कुडंट लिसन टू हिम. सो उन्होंने सन इन लॉ को पकड़ा दिया. तो उनको बताया कि कुछ लोग यहाँ से आपसे खुश नहीं है, आपने हाजी पीर का जो मेरे ख्याल से वापस कर दिया था इंडिया ने, विच वॉज अ प्रॉब्लम एरिया इन द ताशकंद अकॉर्ड. तो व्हाट आई एम गिवन टू अंडरस्टैंड बाय द फैमिली, बस कि ही टोल्ड देम समथिंग टू द इफेक्ट कि
जब मैं वापस आऊंगा तो बढ़िया न्यूज लेकर आऊंगा, तो डोंट वरी, आई विल हैंडल एवरीथिंग। उसके थोड़ी देर बाद में वहां पे कुछ हमारे 12 बजे के आसपास के उस टाइम पे कुछ जर्नलिस्ट वहां पे उनसे मिलने आते, पत्रकार कुछ, प्रेम वैद्या जी थे वो करके, वो बाकी लोग, उनका फोटो वोटो लेना है। तो उसने कहा लेना, आप किसी को नहीं मालूम कि वो उनका आखिरी फोटो हो जाएगा। तो रात को 12 बजे, आपको याद होगा हम लोगों ने बहुत फिल्मों में देखा होगा कि वो कमरे में उनका परछाई उनका नजर आ चलता फिरता है। इनफैक्ट वीडियो भी है उसका, मतलब रील भी है, उसका फोटो भी है। तो दैट इज लाल बहादुर शास्त्री लास्ट फोटोग्राफ इन हिज रूम इन द दाचा, टेकन बियरली एन आवर बिफोर व्हाट हैपेंड, व्हाट हैपेंड। कमरे में चले जाते हैं, कमरे में रामनाथ उनके साथ में है, कुछ पढ़ते उड़ते हैं, कुछ बीच में पानी वानी मांगते हैं, बट पानी दिया, दूध दूध पीते हैं, दूध शायद वो पहले पी चुके थे उनका, रात को वो ये सब गोल में लेके दूध पीते थे, वो पिया उन्होंने, वो शायद पहले पीछे पी चुके थे मेरे ख्याल से। तो ऑर्डर थोड़ा सा गवर्नमेंट का ऑर्डर और फैमिली का ऑर्डर में थोड़ा कुछ कंट्रडिक्शन है, बट एनी हाउ वो दूध उनका उन्होंने लिया था, रात को पानी लिया था उन्होंने, कोई 12:30 के बाद उन्होंने उसको रामनाथ को बोला कि इधर लाइट बंद करो और चले जाओ। तो वो दाचा में उनके शास्त्री जी कमरे से छोड़ करके वो आ जाता है, और वहाँ पे उसी में उसी फ्लोर में ये कपूर साहब अपने जो आईबी के जो है उनके सिक्योरिटी इंचार्ज और ये जगन्नाथ साहे और MMN शर्मा जो उनके पर्सनल स्टाफ के लोग थे सरकारी, वो लोग सामान कपड़ा पैक कर रहे थे। और रात को सडनली 1 बजे के आसपास में उनको आवाज़ आती है, देखें फटक से शास्त्री जी खड़े हो गए एकदम से आके सामने दरवाजे पे, इज लुकिंग ऑफकोर्स उनकी शक्ल में देख के लग रहा है डिस्ट्रेस्ड है। डॉक्टर, डॉक्टर बोला एकदम से मुड़ गए एकदम, उनको ते अंडरस्टूड इनफैक्ट ऑफ सेकंड कि समथिंग रॉन्ग, भाग करके एकदम से कपूर ने उनको पकड़ा, और कपूर ने और शर्मा ने, और वो जगन्नाथ साय जो भागा कमरे से बाहर ऊपर की फ्लोर में, मेरे ख्याल से वो डॉक्टर चुक सो रहे थे जो उनके डॉक्टर थे, पर्सनल डॉक्टर थे। अब ये उनको साथ में लेके गए अंदर तक, वो उनको वही जो चेस्ट में बहुत दर्द हो रही थी, बड़ी मुश्किल से बिगेन कफिंग इन बिग टाइम, बड़ी मुश्किल से उनको बिस्तर पे लेके गए, वहाँ से भागे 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 डॉक्टर चुग गए, चुग ने देखा, चुग को लग गया कि इनकी हालत ठीक नहीं है, और वो भी फिर रो पड़ा। उसने कहा बाबूजी आपने मेरे को समय नहीं दिया, आपने, उसने बोला शुक्र थी कि प्रॉब्लम इनकी कंडीशन बहुत खराब है, एंड ही वाज यू नो क्राइंग इन पेन, ओ मेरे बाप, ओ मेरे राम, तो भगवान राम को याद कर रहे थे वो करते, बट देन इट वाज फर्टाइल एंड इट ही लाइक अनकॉन्शियस हो गए। फिर वो चुग अपना प्रोसीजर जो डॉक्टर करते हैं वो करता रहा, उसने इंजेक्शन दिए कुछ करके, थोड़ी देर में ही एक रशियन डॉक्टर जो है वो आ गई वहाँ पे पहले, उसने ज्वाइन किया, शी ऑल्सो ट्राई टू रिवाइव, नथिंग हैपेंड। आफ्टर सम टाइम रशियन डॉक्टर्स केम, यू नो बिग पूरी टीम आ गई वहाँ पे, क्योंकि वो शायद मेरे ख्याल से वो होटल में सारे हुए थे, होटल पूरी उनकी टीम थी उनकी डॉक्टर्स की, दे ट्राइड बट बाय 1:30 ही वाज गॉन, सो एंड दे हैड टू अनाउंस, सो दिस इज हाउ इट हैपेंड। सो बेसिकली शास्त्री जी का जो एंड गेम था वो टेक्निकली आज के दिन ही शुरू हो गया था 58 साल पहले, रात को 10 बजे के बाद से, वो रात को 1 बजे इंडिया टाइम को रात को मरे 11 तारीख को, बट इट वॉज लेट इन दी यू नो अर्ली इन द मॉर्निंग। So why is this a mystery? Why is this a mystery? It's a mystery for multiple reasons. The mystery for, I mean, if you ask me in single line, the reason is that the government is not really, you know, has not come out clean on it. They have not given answers because it became a controversial point right from February 1966. Mm-hmm. Obituary of Shastri Ji was read out in Parliament, and when it is read out, if I'm not wrong, the first person in the Rajya Sabha who raised, of course, you know, a question and who raised doubts was Atal Bihari Vajpayee. And of course, later on, he was joined by everybody. It was a non-partisan thing. You know, a lot of people from Congress party. Yeah, but I do remember that a lot of communists were taking the government side. Otherwise, you know, many members of the Congress party were also raising doubts and they had, you know, their problem with the government version. So, for example, your Atal ji raised question about Kirin, a person who had heart history. Shastri ji had, you know, 2 heart attacks previously also, 2 or 3 probably. Why there was no telephone in his room? So, the very fact a person who's suffering heart attack, he has to walk all the way, that would kill him. You shouldn't even walk 2 steps without having a heart attack. Why nobody, you know, made arrangements, and who gave him that last glass of milk? To Atal ji ne ye sawal us time pe raise aur baaki logon ne raise kiya karke, to us time government ne answer diya ki nahi wo unke suite mein phone lage the, 3 phone lage the wahan pe, ek mein to phone mein buzzer laga hua tha suite mein, acha वो बजर लगा हुआ था उसमें, उनको बस उनको बजर को लिफ्ट करेंगे वो घंटी बजेगी, डॉक्टर साहब बाकी सब लोग आ जाएंगे। अब उन्होंने क्यों यूज नहीं किया ये तो वही बता सकते, तो ज्यादा डिबेट नहीं, डिस्कशन थोड़ा सा गवर्नमेंट ने मना कर दिया, उन्होंने कोई सर्टिफिकेट, उन्होंने डॉक्टर सर्टिफिकेट दे दिया, उसमें डॉक्टर चुग के और रशियन डॉक्टर्स के साइन थे उसकी, मतलब और इंग्लिश ट्रांसलेशन ऑफ द ओरिजिनल, उसको उन्होंने पार्लियामेंट में पेश कर दिया। लोकसभा में राम मनोहर लोहिया ने सवाल रेज किए थे, उन्होंने कहा नहीं, देयर इज समथिंग रॉन्ग इन ऑल दैट।
तो ये करते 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 हो गया करके, फिर उसके बाद में जो कंट्रोवर्सी जनरेट हुई है वो एक्चुअली बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी हुई थी। एक ब्लिट्स नाम का आपको याद है, वो रूसी करांजिया का वो टेबलॉइड था, बॉम्बे से ही आता था पहले, उस टाइम में बॉम्बे था, आजकल तो हमारे मुंबई होगी। तो हाँ। उसमें रूसी करांजिया वाज नोन सिंपथाइजर ऑफ द कम्युनिस्ट यू नो ऑफ द ब्लॉक रशिया। उन्होंने एक लेटर छापा, वो लेटर वो पहले भी छाप चुके थे लेकिन यहाँ उन्होंने एक लेटर छापा वो, और ये उन्होंने बोला का शास्त्री जी ने हमको जाने से पहले, ताशकंद जाने से पहले 3 जनवरी के बटे मेरे ख्याल से ये हमको मुझे लेटर लिखा, और उसमें वो बोल रहे हैं कि मैं वहाँ जा रहा हूँ और मैं शांति चाहता हूँ और इसलिए मेरा ये इस एम से मैं जा रहा हूँ, सम नोबल मिशन ऑफ यू नो ब्रिंगिंग पीस एंड जा रहा हूँ। तो द ग्रेट मैन यू नो वेंट यू नो दिस वाज अ डिजायर ऑफ दिस पर्सन इन द लास्ट, उसका ये जो एक्ट था लाइफ का और पीस के लिए वो गया था, वो पीस उसने अचीव कर ली लेकिन वो नहीं आ सका। तो दिस इज द मोमेंटो ऑफ हिज यू नो लास्ट एंड प्रॉब्ली द ग्रेटेस्ट स्टेप ऑफ हिज लाइफ। ये छप गया तो उन्होंने फिर उसकी सुनिया उन्होंने छापी 1966 में करके, एक साल बाद 1967 में बवाल मचा। एक और वो पीलू मोदी नाम का एक और हमारे एक बड़े जाने माने उस जमाने में एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे, बड़े मशहूर हो गए थे वो, उनका भी एक छपता था उनका टेबलॉइड मार्च ऑफ द नेशन। ये सारे के सारे पारसी वो थे, बड़े जाने माने एडिटर थे, ट्रेल ब्लेजर थे उस जमाने। अगर आज के जमाने में ये जिंदा होते तो ये लोग यूट्यूब वगैरह में हम सबको हरा देते, बड़े जबरदस्त लोग थे, बड़ा डाटा था इन लोग के पास में, बड़े रिसोर्सफुल थे। पीलू मोदी तो अमेरिका से पढ़ के आया था करके, आई थिंक वाइफ वाज ऑल्सो अमेरिकन, इसलिए उसको लोग बोलते थे कि सीआईए का एजेंट है, उसके उसको ये बोला जाता था। ब्लिट्स और रूसी करांजिया साहब बड़े जाने माने थे, मेरे ख्याल से इनकी तो डेथ अभी हुई है बहुत साल पहले, मतलब ही डाइड वेरी एडवांस स्टेज, काफी लेट उनकी डेथ हुई है, तो बहुत जाना माना आदमी था। तो उन्होंने कुछ स्टोरी छापी और वो स्टोरी कहीं छपी थी लेबनान के अंदर किसी पेपर में, उन्होंने बोला कि ये वहाँ पे कुछ एलिगेशन लगाए गए, उन्होंने बोला कि रूसियों ने भारत को जो लड़ाई हुई है 65 की, हमको घटिया क्वालिटी के आर्म्स दिए और ये आर्म्स जो है लड़ाई में चले नहीं थे। दूसरा है कि ये जो आप ताशकंद का अकॉर्ड आप समझ रहे हैं कि आपके इंटरेस्ट में था या आपके इंटरेस्ट में नहीं था, वो तो उनका अपना गेम प्ले था, वो तो अपने दुनिया को दिखाना चाहते थे कि हम लोग भी ऐसी इवेंट करा सकते हैं, हम लोग भी इस तरह की बातें कर सकते हैं, ये सिर्फ अमेरिकन नहीं है जो इस तरह की बड़ी बड़ी सबमिट कराए, हम भी करवा सकते हैं। तीसरा एंड मोर रिलेवेंट थिंग उन्होंने बोला कि वो शास्त्री जी का लेटर था वो फॉर्जरी थी, दैट वॉज नॉट अ जनरल लेटर, इट वाज अ फॉर्जरी। अभी सब बवाल मचेगा करके, तो इसने कवर किया मार्च ऑफ नेशन ने, उसने कहा जी ये तो फॉर्जरी है, पता लगाओ ये कौन, और ये फॉर्जरी किसने छापी है ब्लिट्स के अंदर, ब्लिट्स तो कम्युनिस्ट पार्टी का पेपर है, मतलब वर्चुअली इट इज बेसिकली माउथपीस ऑफ द सोवियट्स, तो ये नकली लेटर क्यों छाप रहे हैं, क्या इंटेंशन है उनका। वो करते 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 वो वहां पे फिर एक लाइन उनका निकला रीजनिंग का कि जिसने भी वो लेटर नकली बना के छापा है उसको मालूम है कि प्रधानमंत्री वापस जिंदा नहीं आएगा। तो किस माइकल लाल की हिम्मत है कि प्रधानमंत्री का नकली लेटर बना करके उसका साइन करके आप मीडिया में छपा दोगे, इसका मतलब हुएवर हैज डन इट was dead sure कि the PM is not going to come back, so that was the line they took it। और ये बात को लेकर के पार्लियामेंट ने बवाल मचाया 67 में, तो जिस कंट्रोवर्सी हाँ बिल्डअप शुरू हो गई। आज के जमाने में तो मजा आया था क्योंकि उस जमाने लोगों को समझ में नहीं आया कि वो क्या रहा है, फौजरी क्या होती है, बट उस जमाने में भी खबर उठी। अब स्ट्रेंज जो इसमें कहानी है एंड यू आस्किंग कि why this whole thing is continuing, गवर्नमेंट रिफ्यूज टू have been carried done। अभी आबिद अली जो थे एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, उन्होंने पॉइंट ब्लैक मिसेस गांधी को पूछा कि ये डॉक्यूमेंट ये लेटर नकली है, इट्स वेरी इजी टू लोकेट, आपके अपने ऑफिशियल फाइल में इसका कॉपी पड़ा होगा। yes, अगर शास्त्री जी हाँ, क्योंकि वो लेटर हेड पर लिखा उन्होंने प्रधानमंत्री के ऑफिस से कि प्रधानमंत्री ने अगर एक लेटर लिखा अपने लेटर हेड से, उसकी कॉपी अपने फाइल में पड़ी होगी प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस में, तो आप उसे क्यों नहीं आप देख के बताते कि नकली है, झूठा, इतना महंगा मारा है। फॉर सम स्ट्रेंज रीजन उन्होंने मना कर दिया, हमने कोई इंक्वायरी नहीं करवानी हम लोगों ने। सो बट बस डीप डाउन ये लोगों में शक था। उसके बाद द रीजन वाई द स्टोरी वॉज वेरी यू नो इट पिक्ड अप ऑन द ग्रेप वाइन, इट वॉज नॉट बिकॉज मीडिया वॉज, देर वॉज नो यूट्यूब, देर वॉज नथिंग, देर वॉज नो सोशल मीडिया, मीडिया वॉज नॉट कवरिंग इट, बट ऑन द ग्रेप वाइन बाय दिस टाइम एवरीबॉडी वॉज अवेयर दैट शास्त्री's फैमिली एंड इज नियर एंड डियर वन वर ऑल सस्पेक्टिंग दिस, द डेथ वॉज नॉट नेचुरल। आई सी। लेकिन ये पब्लिक डोमेन में नहीं आया। तो ये केस बेसिकली वो 66-67 के बाद थोड़ा सा डिस्कशन पार्लियामेंट में हुआ, 65 में एक दो सवाल पूछे, आई थिंक गवर्नमेंट मैनेज इट क्वाइट वेल, नथिंग हैपेंड, इट वेंट टू लाइक कोल्ड स्टोरेज। ये केस पहली और आखिरी बार 1970 में उछला, जब इसको लेके पार्लियामेंट में बहुत हंगामा हुआ था और उस पर अच्छी डिबेट हुई थी और मीडिया को कवर करना पड़ गया। और उसका रीजन ये था कि 1970 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वॉज कंपेल्ड टू फॉर्म अ कमीशन ऑफ इंक्वायरी इनटू सुभाष चंद्र बोस डेथ केस, दे वर इनिशियली नॉट इंटरेस्टेड, दे वर रिफ्यूजिंग, लेकिन उन्होंने फटाफट गांधी को लेके वो जीवनलाल कपूर कमीशन बना दिया कि गांधी जी की हत्या में कोई बड़ी लार्जर कंस्पिरेसी है। तो लोगों ने ये बोला कि अगर आप गांधी की इंक्वायरी करो, सुभाष बोस ने क्या पाप किया भैया, उसकी भी इंक्वायरी करो। तो गवर्नमेंट को वो उनकी करवानी पड़ी, कमीशन अनाउंस कर दिया कि हम करने वाले हैं।
अब वही लोग जो उन्होंने कहा कि अगर आप नेताजी कर रहे हो तो शासी भी करवाएं करी एंड इस फैमिली बिकेम वेरी ईगर कि कुछ होना चाहिए एंड ऑल दैट. तो लोगों ने सवाल पूछे, उन्होंने साफ मना कर दिया कि हम इंक्वायरी नहीं करेंगे बिकॉज गवर्नमेंट का ये स्टैंड था फ्रॉम दैट डे एंड टिल नाउ कि वी नेवर हैड एनी डाउट अबाउट एनीथिंग. द होल थिंग इज वेरी स्क्विकी क्लीन. We never had any doubt about anything because people kept on raising doubts about, for example, you know, the cook of the investor. His name was taken in parliament and government said, no, we have no objection. No, nothing objectionable about him has been ever heard. He's a clean person. Okay. We have no reason to doubt his credentials. So when we have no doubts, why should we have an inquiry? That's the stand the government took. तो ये कहानी हुई करते करते वो जब ये हुआ तो फिर वो गवर्नमेंट ने मना कर दिया हम इंक्वायरी नहीं कराएंगे. उस स्टेज पे पहली और आखिरी बार शास्त्री की मिसेज जो है पब्लिक हो गई इसको लेकर. और उस जमाने में सबसे बड़ा जो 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 अपना मीडिया आप जो बोल सकते हैं कि हिंदी में था आपका धर्मयुग, एक मैगजीन थी टाइम्स ऑफ इंडिया ग्रुप की, दिस वाज द मोस्ट वाइडली रेड मैगजीन इन दोज डेज हिंदी में, धर्मयुग. तो धर्मयुग में उन्होंने इंटरव्यू दिया आपने और वहां उन्होंने बोल दिया कि हमको पहले दिन से डाउट था. उन्होंने सर्कमस्टेंशियल रीजन थी, उन्होंने बोला कि जैसी बॉडी उनकी लाई गई है यहाँ पे दिल्ली में पालम एयरपोर्ट पे, उस टाइम पे इंदिरा गांधी था एयरपोर्ट था नहीं, पालम एयरपोर्ट था उसका नाम, पालम एयरपोर्ट बोलते हैं उसका भी, पालम पे वो जब लेकर आए हैं तो हमारी फैमिली को बॉडी के पास में नहीं जाने दे रहे थे ये लोग, गवर्नमेंट के लोग. और जब हम जाके गए पास में तो वी सॉ द बॉडी वॉज नॉट इन गुड शेप. तो ब्लोटिंग हो रखी है, पूरा काला हो रखा है, पीछे से कुछ छेद है, वहाँ से खून निकल रहा है, सारे उनके कपड़े वपड़े में खून में लथपथ है एंड ऑल दैट थिंग. अब देन दिस होल थिंग वाज ब्लैक एंड ऑल दैट व्हाटएवर, इट वाज ब्लोटेड. ब्लोटिंग इतनी ज्यादा थी, वो कहते हैं कि ब्लोटिंग की हमको उनका जो वेस्ट है वो फाड़ना पड़ा था उतारने के लिए जब वो स्नान कराते हैं ना बॉडी को जान से पहले एक बार. सो दिस इज हाउ मेनी आवर्स आफ्टर द डेथ, द डेथ अकर्ड एट लेट्स से 1:30 एट नाइट ताशकंद टाइम, एक बजे यहाँ पे. उसके बाद सुबह 8 बजे के आसपास ये लोगों ने दिल्ली भेज दिया फ्लाइट को. अब वो जमाने में तो फ्लाइट सीधी नहीं आती थी ना, वो तोड़ तोड़ के आते थे करके धीरे धीरे. दिल्ली में मेरे ख्याल से ये लोग पहुंचे हैं, एयरपोर्ट पे पहुंच गए थे मेरे ख्याल से 12 बजे 11 बजे 12 1 बजे के आसपास, क्योंकि उसके बाद में फिर वहां से पूरा काफिला चला है वहां से एयरपोर्ट से, जो 4 बजे 10 जनपद जिसको आजकल हम 10 जनपद कहते हैं बॉडी वहां रखी गई बिकॉज दैट वाज शास्त्री जी इन ऑफिस जो आजकल का 10 जनपद है. तो बॉडी वॉज केप्ट देयर यू नो फॉर पीपल टू पे द लास्ट रिस्पेक्ट. सो दिस वाज 4 o'clock, सो दैट मीन सेम डे रात को 1 बजे डेथ हुआ, उसी दिन शाम को 12 और 4 के बीच में लोगों ने बॉडी देखी और उन्होंने बोला कि ये कंडीशन ऐसी थी, बॉडी की हालत खराब थी बड़ी, हमारी ब्लोटिंग हो रही है, ये हो रहा है वो रहा करके. और जब हमने ये इंडिकेट किया कि ये इसमें प्रॉब्लम है तो फटाफट किसी ने आकर के उसके ऊपर चंदन लगा दिया मुंह के ऊपर, मे बी टू कंसील यू नो द टेलीटेल साइन ऑफ द समथिंग इज नॉट राइट. उसके बाद में फिर ये लोग उन्होंने बोला कि हम लोगों ने गवर्नमेंट के लोगों को बोला है कि इसमें पोस्टमार्टम कराओ, देयर इज समथिंग रॉन्ग विद इट. तो उन्होंने मना कर दिया कि नहीं प्रॉब्लम होगी सो एंड सो फोर्थ. तो ये शास्त्री का लड़का सबसे बड़ा था वो हरीश शास्त्री जी, उन्होंने पब्लिकली बोला कि हमने पोस्टमार्टम के लिए कहा था गवर्नमेंट को, इन्होंने मना कर दिया हम नहीं कराएंगे. तो जब ये शास्त्री की मिसिस ने ये पब्लिक स्टेटमेंट दे दी तो बवाल मच गया. उसके बाद में फिर वो खबर आ रही है कि वहाँ के रशियन गवर्नमेंट ने भी उंगली करी है इन लोगों को भी, क्या हो रहा है आप लोग हमको बदनाम कर रहे हैं, आपके इलेक्शन हो रहे हैं, इलेक्शन से पहले आप लोग ये पॉलिटिकल मुद्दा उछाल रहे. तो ये जो टसल हुई है उसको लेकर पार्लियामेंट में डिबेट हुई 1970 में दिसंबर में. उसमें गवर्नमेंट ने सबसे लंबा आंसर अब तक का इस पूरे केस में मेरे ख्याल से 3 या 4 पन्ने की स्टेटमेंट है वो उन्होंने सबमिट करी. लेकिन इसके कोर्स में उनके 2-3 उनके झूठ पकड़े गए. पहला झूठ जो आपने पकड़ लिया अभी, आपने वो स्वीट वर्ड आपने पकड़ लिया, क्योंकि आपको पता है स्वीट क्या होता है. अटल बिहारी वाजपेयी ने सवाल पूछा था कि उनके कमरे में रूम में फोन नहीं था, गवर्नमेंट ने आंसर दिया कि उनके स्वीट में रूम वो था. अब यहाँ के गरीब लोगों को तो आज ही नहीं पता कि स्वीट किस किस चिड़िया का नाम है, कि भैया 5-star होटल में जाएंगे बड़े होटल में जाएंगे तो आपको पूरा जो पूरा एक बेडरूम मिलेगा अटैच, उसके साथ में एक स्टडी होगी, उसके साथ में एक और वो मीटिंग रूम होगा, उसको स्वीट कहते हैं भैया. 3-4 कमरों का सेट को स्वीट बोला जाता है. तो द क्लेम दैट देयर वाज नो टेलीफोन इन हिज रूम वाज करेक्ट, बट दे ट्राई टू फज इट बाय सेइंग कि देयर वाज अ टेलीफोन यू नो इन द स्वीट. इट वाज नॉट देयर इन हिज बेडरूम, इट वाज देयर इन द अदर रूम. सो ही हैड टू वॉक. पॉइंट इज कि द पर्सन हु इज हैविंग टू वॉक 10-15 steps, he might as well walk another 10 steps. Yeah. What is the point? Why are you fudging those facts? I mean, of course, people back then knew that people, most people in India do not know what is the meaning of sweet. How would they know? आप उसको कमरा बताओ ना, कमरे में था कि नहीं था ये बोला, तो सीधी बात का सीधा आंसर नहीं दिया लोगों ने. लेकिन वही गवर्नमेंट ने अपना स्टैंड वो लिया कि हमने हमने क्या नाम है हमें we never had any doubts about it. Why should we inquire? So members of parliament made all kind of allegations, you know, no Russians are involved,
you know, somebody in the government is involved, Mrs. Gandhi is involved, so on and so forth. But they said, we had never had any doubt. Why should we inquire? With us, nothing that's suspicious. And this was the end of it. Government put out a statement, December 1970. And this is the last time the Lal Bahadur Shastri case was discussed in Parliament. I see. Kani khatam. Because then 71 happened and the entire focus changed, right? Focus changed. Completely people forgot everything. You know, they put past behind them and nothing happened. And it was only in between the certain, you know, developments took place, which I have, you know, I put them in one place. And the developments were that the first story was that you had a very interesting story. One was MP Bhargava Ji, member of Parliament, Congress Party, if I can recall correctly. भार्गव साहब ने जब पार्लियामेंट में जब उन्होंने जब डिस्कशन चल रही थी 70 में या उससे पहले उन्होंने बोला कि मुझे इन्फॉर्मेशन लगी है कि रशियंस को डाउट था कि ये फाउल प्ले है इसमें एंड दे ऑफर्ड अ पोस्टमार्टम और वो आपने मना किया है वो ऑफर कर रहे थे तो गवर्नमेंट ने साफ मना कर दिया जी हमारे को नहीं पता हमें रशियन ने कोई पोस्टमार्टम ऑफर नहीं किया सो दिस इज अ स्टैंड दे टुक ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस सो दिस इज देयर रिटन इन द प्रोसीडिंग्स ऑफ द यू नो पार्लियामेंट दैट पर्टिकुलर पॉइंट इन टाइम अब प्रॉब्लम ये हो रही है कि वो जो उस जमाने का जो होम सेक्रेटरी था एलपी सिंह वो 1990s में अपनी किताब लिखता है नाउ इवन दो ही सपोर्टिंग द गवर्नमेंट वर्जन वो गलती से उसने ये बात लिख दी कि यस रशियन गवर्नमेंट ने हमको पोस्टमार्टम ऑफर किया था तो भैया जब पोस्टमार्टम ऑफर किया था तो तुमने पहले क्यों नहीं बताया तब तुमने क्यों बोला कि हमको हमें नहीं पता तो आप झूठ बोल रहे हैं उसके अलावा मल्टीपल प्रॉब्लम आनी शुरू हो गई वो डॉक्टर अचूक की डेथ हुई in circumstances, you know, which were anything but fishy. Ramnath, something happened to him, so we can discuss later on. Uske alawa multiple problems aane shuru ho gaye. 1991 badi interesting kahani hui. Ek Hindustan mein ek unki Russian embassy yahan par hai, jo Soviet Russia ki embassy thi, uska ek magazine nikalta tha Soviet Land. So 91 mein usme ek article chapa. It was about Tashkent and whatever. It was written by a former KGB officer. Aur usme likhte likhte usne mention kar diya ki hum log ne to unke rooms bug kar rakhe the. We were listening everything what Shastri was doing and telephone sab bug ho rakhe the unke. And then he writes ki wo jab Shastri ko seizure hua raat ko, humko malum chal gaya tha. But we did not tell anybody, seizure. No, seizure word ki seizure kahin government ke version mein seizure nahi aa rakhe the. Ye alag version de rahe ki seizure hua usko. Aur humne unko seizure hua hai aur uske baad mein jaise seizure hua to humne Indian logo ko nahi bataya, nahi to unko malum chal jata ki hum jasoosi kar rahe hain. Humki unki bugging chal rahi hai wahan pe. अब प्लीज अंडरस्टैंड वन थिंग कि दिस वॉज पब्लिश्ड इन द मैगजीन ब्रॉट आउट बीइंग ब्रॉट आउट बाय द सोवियत एम्बेसी इन दिल्ली राइट तो ये हमारे विदेश मंत्रालय के लोगों ने पढ़ी नहीं है क्या या वे सारी जिंदगी बैठ के वो प्लेबॉय पढ़ते थे क्या पढ़ते हैं ये लोग वहां जाकर ये तो एक मिनट में मैं आपको एग्जाम्पल दूंगा सुभाष बोस वाले की इसमें क्या हुआ था 1993-94 में बवाल मच गया पूरे किसी को खबर नहीं लगी आप जाके आपको देखिए डी क्लासर फाइल के अंदर मिलेगा आपको बहुत कुछ हुआ क्या था कि रशिया में किसी ऑब्सक्योर जर्नल में किसी केजीबी लिखने हाँ कुछ एक खबर आती है इनको यहाँ गवर्नमेंट को कि रशिया में किसी ऑब्सक्योर जर्नल के अंदर कोई एकेडमिक जर्नल में कोई आदमी है जो केजीबी आर्काइव में गया था उसने कुछ सुभाष बोस के बारे में फाइलें देखी हैं एंड ही वॉन्ट्स टू राइट एन आर्टिकल सो इवन बिफोर ही राइट्स एन आर्टिकल दिस गाइस कम टू नो दे सो स्मार्ट And they are discussing RNW is involved, ME is involved, पूरी फाइलें पड़ी हैं उसके पर दो तीन तो मोदी ने फाइल पब्लिक भी कर दी है और वो जाके मिले उसको कि रोके कि उसको मत छाप तो आपका सिस्टम इतना अच्छा है इंटेलिजेंस का नेटवर्क ये है कि आर्टिकल छपने से पहले आपको मालूम चल जाता है यू आर वेरी सेंसिटिव अबाउट इट स्पेशली सुभाष चंद्र बोस नो लाल बहादुर शास्त्री की डेथ के बारे में ऐसी बात छप रही है दिल्ली में उनकी मैगजीन के द्वारा जो उनकी सोवियत एम्बेसी है आपको तो उनको फोन करना चाहिए कि यार आप लोगों ने ये छापा आप लोगों ने वो बगिंग करी है आप लोग के पास कुछ उनके रिकॉर्डिंग होगी यार हमको दो यार हम भी सुनते हैं हमारा भी एक मिस्ट्री सॉल्व हो जाएगा हमारा प्रधानमंत्री था वो दे डिड नथिंग नाउ आई थिंक द टर्निंग पॉइंट केम व्हिच नोबडी कुड फिगर आउट आई हैव फिगर आउट इन माय बुक एज यू नो बट 1998 में एज आई टोल्ड यू कि वहां पे रशियन कुक्स भी थे वहां पे दाचा में खाना रशियन कुक ने और इंडियन गवर्नमेंट का कुक था जो एम्प्लॉय था हमारे एम्बेसडर का सरकारी कुक था वो रशियन कुक में से एक आदमी कुक जो है वो उसने जाकर के कुछ रशियन टैबलेट को उसने इंटरव्यू दिया 98 में अहमद सतारोव और वो पिकअप कर दिया आपका इंडिपेंडेंट लंडन के अखबार ने तो उनके निगाह पड़ गया हमारी एम्बेसी वहां फिर मेरे ख्याल से भांका के सोरी थी इनको उन्होंने पकड़ लिया उन्होंने इंटरव्यू उसने वहाँ ही बड़ी सही बात मेंशन करी नाउ कीप इन माइंड वन थिंग कि एवरी टाइम द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वाज आस्क्ड इन पार्लियामेंट व्हाई यू डिड नॉट इंक्वायर ही सेड वी हैड नो रीजन टू डाउट ठीक है
नौ अहमद सतारा ये बोल रहा है कि रात को तीन, और दूसरा ये कि एक पब्लिक के दिमाग में ये इंप्रेशन भी था, मेरे भी दिमाग में था कि ये पूरी कंट्रोवर्सी और मिस्ट्री की, लाल बहादुर शास्त्री की डेथ जो है वो कुछ कंट्रोवर्सी थी, ये तब शुरू हुई है जब उसकी बॉडी को उसकी फैमिली ने यहाँ देखा था। नो, अहमद सतारा सेज गिव्स अ न्यूज स्टोरी एंड ही सेज कि रात को तीन बजे उसके और बाकी दोनों कुक को उठा करके केजीबी ले गई इंटरोगेशन के लिए। अब ये छप रहा है इंडिपेंडेंट अखबार का, लंदन का बड़ा जाना माना, अब तो आजकल तो ऑनलाइन हो गया, बट इज वेरी वेल नोन, जो तीन मेजर डेलीज हैं, टाइम्स लंदन और आपका गार्डियन और इंडिपेंडेंट, थ्री टॉप न्यूज़पेपर्स ऑफ इंग्लैंड, उसमें खबर छप रही है, कोई पता नहीं किसी को। हाई कमीशन क्या कर रहा था लंदन के अंदर, किसी को नहीं मालूम। अब वो ये कहानी खत्म हो गई। उसके बाद से ये केस जो हमारे टाइम पे, आपके मेरे टाइम पे जब ये जिंदा हुआ है, उसका कारण मैं हूँ। मैंने, हम लोग उस टाइम पे नीरज जी को लेके हम लोग एक्टिव हो गए थे, तो करते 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 मैंने 2009 के अंदर मैंने इसमें RTI मैंने एक लगाई इसके अंदर, दिस वाज द फर्स्ट RTI ऑन द लाल बहादुर शास्त्री केस। तो उसके आंसर में मुझे विदेश प्रधानमंत्री ऑफिस ने मुझे बोला, जो मैंने लंबी छोड़ी बनाई थी, उन्होंने आंसर दिया कि हमारे पास में एक क्लासिफाइड रिकॉर्ड है उसके बारे में, जो हम नहीं देंगे क्योंकि देंगे तो उससे प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएंगी, कुछ इंटरनेशनल रिलेशन खराब हो जाएंगे। उनका एक स्टॉक आंसर होता है कि RTI में अगर ये देंगे तो इट विल क्रिएट प्रॉब्लम्स फॉर अस इंटरनल एंड आउटसाइड। विदेश मंत्रालय ने बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी करी मेरे साथ में, उन्होंने मुझे बोला कि हमारे पास कंसर्न डिवीजन में कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है। मैंने उनको एक और एप्लीकेशन उनके ऊपर डाला उसके बाद में, मैंने कहा प्रधानमंत्री मर गया है, हमारे एम्बेसडर ने कम से कम 50 फोन खड़काए होंगे दिल्ली के अंदर, 2000 टेलीग्राम भेजे गए होंगे, पूरा हड़कंप मच गया होगा वहां पे पूरे ताशकंद में, आप कह रहे हो आपके पास में रिकॉर्ड नहीं, इन्फॉर्मेशन नहीं है। फिर मुझे बोलते कि साहब वो नेशनल सिक्योरिटी इन्फॉर्मेशन, आपने पहले क्यों नहीं बोला कि नेशनल सिक्योरिटी है, आप पहले क्यों झूठ बोलते हैं कि इन्फॉर्मेशन नहीं आप लोग के पास में, तो फर्स्ट दैट मींस यू लाइड टू मी, यू नो। तो इस तरह का प्रॉब्लम, तब ये जब 2009 में बिकॉज ऑफ माई RTI दिस थिंग, ये मीडिया में उस टाइम पे न्यूज बनना शुरू हो गया, और उसका दो तीन फायदे हुए, दो फायदे बड़े अच्छे हुए कि कुलदीप नैयर जी, ही वॉज वन ऑफ द जर्नलिस्ट हु वॉज कवरिंग शास्त्री ट्रिप एंड ही वॉज देयर इन द होटल, ही वॉज नॉट देयर इन द दाचा बट ही वॉज इन द होटल। न कुलदीप नैयर जी ने कभी नहीं बोला था उस टाइम तक 2010 तक कि शास्त्री की डेथ में डाउट है, लेकिन 9 में जब वो मेरा RTI लगा और प्रधानमंत्री ऑफिस ने बोल दिया कि हम लोग नहीं देंगे, कुलदीप नैयर ने पब्लिक स्टेटमेंट शो कर दिया कि साहब उसकी डेथ में हमको डाउट था और ये डिक्लेरेशन के बाद जो है बिल्कुल ठीक है। उसी के अंदर बड़ा इंटरेस्टिंग कहानी हुई कि उन्होंने कुलदीप साहब का एक इंटरव्यू चल रहा था, अपना करण थापर ले रहे थे अपने चैनल पे, उन्होंने वहाँ बताया कि मेरे को TN कॉल, हु वाज द एम्बेसडर इन काबुल इन रशिया, TN कॉल बिकेम सून आफ्टर द ताशकंद थिंग हैपेंड, ही वाज मेड द फॉरेन सेक्रेटरी। नाउ कॉल साहब ने इसको हड़काया फोन पे कि तो ये पॉइजन वाली जो थ्योरी को तो इसको न्यूट्रलाइज कर। आप सोचिए आज के जमाने में अगर फॉरेन सेक्रेटरी फोन खड़का दे किसी चैनल के एडिटर को, ना फॉरेन सेक्रेटरी का उन्होंने रेल बना दिया कल सपोर्ट करके कि तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई हमको हड़काने की, पर वो जमाने बड़े माशाल्लाह बड़े अलग किस्म का टाइम था, दौर था वो। एक उसका जो सबसे बड़ा फायदा मुझे ये हुआ कि जैसे ही ये बात बवाल मची तो रशिया में उनके जो पेपर्स में डिटेल में छपा है उसके बारे में, अहमद सतारा के बारे में, सो नाउ फर्दर डिटेल्स स्टंबल आउट फ्रॉम दैट दैट अहमद सतारा स्टोरी। पता नहीं वो उस टाइम जिंदा था या उन्होंने पुराने इंटरव्यू को छापा, ये मुझे पता नहीं, लेकिन उसके बारे में निकल गया। तो अहमद सतारा ने बोला कि रात को 3 बजे उन्होंने हमको पकड़ा और वो हमको ले गए इंटरोगेशन करने के लिए, और ऐसी हमारी इंटरोगेशन हुई है कि मेरे को हकराने की बीमारी हो गई, I stammered because of fear. And my friends, you know, the other cook, you know, his hair turned white in front of me because of fear. जैसे शाहजहाँ के हो गए थे ना कि वो मुमताज महल के मरने के बाद में कहते उसके ओवरनाइट उसके बाल सफेद हो गए थे, इट हैपेंड बिकॉज ऑफ शॉक। तो ऐसी उसकी उन्होंने इंटरोगेशन की कि उसके आदमी के बाल सफेद होकर डर के मारे रातों रात। द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज कि देन दे ब्रॉट द इंडियन कुक देयर। नाउ प्लीज अंडरस्टैंड वन थिंग, द इंडियन कुक वॉज एन एम्प्लॉई ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, द KGB विल नॉट पिक हिम अप विदाउट द कंसेंट ऑफ द इंडियन गवर्नमेंट एंड द एम्बेसडर। ट्रू। So when you know your ambassador has, your cook has been picked up by the KGB for interrogation, the throughout the entire chain of event sequence, all the details, I was looking for only one detail. Only 3 lines are required to kill the entire theory. Yes, there were doubts at the Russian side. 2, they did an inquiry. And 3, they found nothing. Finish. The story is finished. I will not question my government. But you are saying you are giving it a clean sheet. You say we have nothing to suspect. If you have nothing to suspect, why was the cook picked up by the KGB? ये लाल बहादुर शास्त्री ना हो और इसी जगह में कोई अर्बन नक्सल हो तो क्या होगा?
बवाल मच जाएगा ना कि सारे अरबन नक्सल के सपोर्टर सारे पहुंच जाएंगे यूनाइटेड नेशन के सामने, इन्होंने मार दिया लोगों ने मिल करके. हाउ डू यू नो, हाउ कैन यू गिव अ क्लीन शीट व्हेन यू दिस पर्सन, एंड वी आर कमिंग टू नो दिस थिंग फ्रॉम इंग्लैंड एंड अदर प्लेसेस. द पीपल हु क्लेम टू यू नो आर यू नो स्प्रेड द मैसेज ऑफ ट्रुथ एंड नॉन वायलेंस टू द एंटायर वर्ल्ड, दे डिडंट अटर अ वर्ड अबाउट इट. So yeah, this is how it built up the whole thing. So this has become very, since your question like the is it difficult to answer, like it's become murky because of multiple factors. Why would you be lying? Why should the MEA not have any information about Prime Minister's death? You know, you'd be surprised. I'm sorry, I'm you know taking you back to Subhashos because somewhere down the line it is linked to that case. You know, there was a commission formed, this Khosta Commission, and the records of Khosta Commission were given to new commission which was formed in Vajpayee's time. You know what information was still, what files were still are still intact? The files of the PN, you know, PNs who were operating under the commission. TA bills fine, you know, telephone bills fine, akhbar ki bill ki file padi hui hai. Wo sari file intact padi hai. Akhbar kitna liya, kitne telephone ka, trunk call ke bills ki file, wo sari padi hai. Lekin jo top secret files Subhash Bose ki death ki, wo missing hai. I see. Kya matlab hai iska? Cover up. Bilkul cover up hai. Ye log itne pakke hai, matlab we can have a session on how they maintain files in all those places. तो ये यहाँ पे इतना इसमें ये धमाल मच रहा है कि इसमें इनका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, आई एम सो सॉरी, आई एम हमारी ओन अपनी गवर्नमेंट का कंडक्ट इसमें बिल्कुल यू नो अनट्रस्टवर्दी है. देयर मल्टीपल फैक्टर्स एज यू अवे, बट दिस इज दीज आर दिस इज देयर सफिशिएंट. क्यों इन्होंने एक्शन नहीं लिया? सो वाजपेयी जी हैड मेड मेनी स्टेटमेंट्स इन पार्लियामेंट एंड ही हैड आस्क्ड फॉर अ कमीशन ऑफ इंक्वायरी एंड ऑल दैट. सो व्हेन ही केम टू पावर व्हाई डिडंट ही डू दैट? आई डोंट नो. The same thing you can ask about the Subhash Chandra Bose case also. He was the one who was leading the whole charge against the government when he was in opposition. Came to power, he did something. He formed a commission because it was a court order and he had to obey the court order. But yes, Congress could have ignored the court order. That's all. So we are, I'm not very happy. I'm not very pleased with what Vajpayee did. Right. And what about this... Mr. Shastri was bleeding from the back of the neck and he had another puncture wound in the abdomen. Yeah, the family noted, family and friends, you know, for example, there was a fellow called Jagdish Kodeshia. Jagdish Kodeshia ji was a freedom fighter. He knew Gandhiji, Subhash Chandra Bose and Pandit ji. He was a Delhi Pradesh Congress chief. So he's not somebody, you know, we are picking up from somebody from Jhandewalan. The Congress party gaadni. He was very, you know, thorough about, and he was writing letters till 1990s to the presidents, and he wanted to have the whole thing done. He appeared before the Khosta Commission as a witness. He talked about it publicly. A decent aadmi tha, well-to-do person. So, wo Jagdish Kodesha ne bola ki humne body ko nalaya, to wo bata rahe the ki Kodesha ne bola, unki family ne bola, unki family ke log abhi bhi have spoken to Anil Shastri and Sunil Shastri ji and other grandsons are there. कोडिशिया ने ब्रॉट इट ऑन रिकॉर्ड, तो वो बताया उन्होंने, और सो डिड इन अ सेंस कि जो उन्होंने इंटरव्यू दिया था अपने ललिता जी ने, उन्होंने भी मेंशन किया, बट कोडिशिया रोट इट इन अ लेटर टू प्रेसिडेंट वेंकटरमन एंड अदर्स कि एक तो पेट के नीचे यहाँ पे कुछ कट मार्क था करके, दूसरा यहाँ गर्दन के पीछे में यहाँ पे एक गोल सा छेद था, सम लाल रंग का लिक्विड वहां से निकले जा रहा था कुछ कर. वो कह रहे सारा उनका फैमिली के लोगों ने मुझे बताया कि बेडशीट, उनका टोपी अभी भी उनके पास में है, वो सारा खून में लगा हुआ, लाल लाल उसमें ऐसे दिखाई देता करके. सो दिस इज वेरी सस्पिशियस. नोबडी, आई फेल टू अंडरस्टैंड व्हाई डिडंट द यू नो दिस वाज सीन बाय आवर हेल्थ मिनिस्टर सुशीला नय्यर. वो तो गांधी जी के साथ में एक्सपेरिमेंट करती थी, उसको क्यों नजर नहीं आया? अमेरिका ट्रेन डॉक्टर थी, शी इज अ डॉक्टर. एक तो डॉक्टर है, ऊपर से सच बोलने वाली है वो बिल्कुल. वो तो उसने क्यों नहीं ऑब्जेक्शन रेज किया? आई विल कम टू इट लेटर ऑन. इट वॉज वेरी ऑब्वियस, इट वॉज नॉट अ नॉर्मल डेथ. Why couldn't she see through it? She was the health minister. She was a doctor, America-trained doctor. This is how it. And this happened in winter, right? It happened in winter, and within a few hours of the day, See, what I did was a point. Ye hai ki now we have got you know three theories of his, two basic broad theories of his death. A, he was a heart patient and he had a heart attack, fatal last one, and he passed away. This is the official version. The other version, the family version, ki no, it is. According to them, it was a case of poisoning. He was poisoned. Now, assume we take the poison. I have to first verify. The problem with the whole thing, we haven't got any postmortem report. We don't have any other reports as well. Whether they were, you know, there were claims are made in parliament. You know, this essentially, all these holes indicate there's some sort of stomach wash was done. And it was done to remove these telltale signs of, you know, poisoning. Because when you do a stomach wash or you remove
probably you can remove poison from the body. So that even if there's a postmortem done in India, you will not be able to draw a conclusion. Anyhow, since no postmortem was done, I have no proof whatsoever. I don't have any forensic proof directly. What it did was I collected information from the government side and also from the Shastri's family side and the photographs. So you have picture of Lal Bahadur Shastri's body taken in Tashkent soon after he died. वो आप बॉडी आप फोटो लेते हैं, उसके बाद में आप वो डेटा ऐड करते हैं कि जब शास्त्री जी की ये हालत थी, उनको डॉक्टर साहब ने ये इंजेक्शन लगाया, कौन इंजेक्शन का नाम लिख दिया, मैं तो डॉक्टर नहीं हूँ, आप भी नहीं है, लेकिन डॉक्टर को दिखाना तो उनको पता है ये है, जब नहीं बचे तो उनको उन्होंने बॉडी को प्रिजर्व करने के लिए उन्होंने कहा कि उन्होंने एम्बामिंग करी है, एम्बामिंग में कौन सा लिक्विड डाला था उसका डिटेल डाल दिया। फिर लकीली इंडिया में वो लाइफ मैगजीन ने अमेरिकन मैगजीन उनकी कलर फोटोग्राफ्स ली थी इनकी शास्त्री की डेड बॉडी की, वो डेड बॉडी की फोटो लगाई यहाँ पे, डिस्क्रिप्शन जो है वो दिया कि फैमिली ने क्या देखा, और ये फोटो आपके सामने है। ये पूरा नोट बना करके मैंने साथ में एक बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल ऐड करी कि रशियंस जो हैं वो एम्बामिंग करने के उस्ताद हैं, जैसे जासूसी करने के उस्ताद हम लोग हैं हिंदुस्तानी, ये एम्बामिंग करने के उस्ताद रशियंस हैं। वो अगर लेनिन की बॉडी को जाके देखेगा, 24 में मरा हुआ था, वो ऐसे लगता है जैसे कल परसों की उसकी डेथ हुई है, इतनी जबरदस्त एम्बामिंग करी उन लोगों ने उसकी, दे आर एक्सपर्ट्स इन एम्बामिंग। तो ये इन्होंने पॉइंट ये है कि ये डेटा मैंने कलेक्ट करके आई वेंट टू 10 फॉरेंसिक पैथोलॉजिस्ट, वो जो पोस्टमार्टम जो डॉक्टर करते हैं, वो जहर झूर का देखने वाला, चीर फाड़ जो करते हैं बैठ करके। अभी जी मैंने 10 लोगों से बात करी और 10 के 10 लोगों ने मुझे बोला दिस इज पॉइजन। अब क्योंकि ये कंट्रोवर्शियल चीज है, रिकॉर्ड पे हर एक आदमी का नाम लेगा नहीं, बहुत हाई लेवल के लोग थे, उसमें से 3-4 लोगों ने, डॉक्टर ने अपने नाम से मुझे कमेंट दी, तो मैंने किताब में डाल दिया। एक बड़ा जाना माना डॉक्टर गुप्ता है, बड़े जाने माने HOD रह चुके हैं कलकत्ता मेडिकल कॉलेज के, और ओल्ड मैन विद लॉट ऑफ एक्सपीरियंस, इज गिवन इन राइटिंग इट लुक्स लाइक पॉइजन। तो 3-4, एक और हैं डॉक्टर निर्मल राय चौधरी, वो तो अमेरिका में थे, वहाँ पे अमेरिकन सोसाइटी ऑफ इंटरनल फिजिशियन जो भी है उनके मेंबर थे, वो तो बड़े हैरान हुए। उसने कहा कि ये तो जब आपको मालूम है कि इंडिया में जैसे यासर अराफात का केस, यासर अराफात ने जो केस आया था कि ही वाज पॉइजन्ड, बट दिस बिकेम नॉन मेनी इयर्स आफ्टर हिज डेथ, सो दे वर एबल टू एग्ज्यूम हिज बॉडी एंड डू द यू नो द टेस्टिंग। बट जब आपको मालूम है कि हिंदुओं में बॉडी नहीं होगी, तो आपको तो और ज्यादा केयर करनी चाहिए थी, और कुछ नहीं तो बॉडी के ऑर्गन बचा के रख लो। इनफैक्ट रशियंस के उस जमाने प्रोटोकॉल थे कि कोई डेथ सस्पिशियस हो जाए और खासकर पॉइजन का शक हो जाएगा, पोस्टमार्टम इज मस्ट प्रोटोकॉल, और पोस्टमार्टम नहीं कर सकते तो आप बॉडी में से अंदर से ऑर्गन फॉर्गन निकाल के कुछ सैंपल खून निकाला वो निकाला आप निकालिए उसको। अरे उनको भी तो अपना उनको अपनी जान बचानी है, उनके घर में आके प्रधानमंत्री फॉरेन कंट्री का मर गया, वो कल को वो उनसे लोग सवाल पूछेंगे 10-20 साल बाद, रशियन विल हैव टू यू नो सेव देमसेल्फ, दे विल हैव टू मेंटेन अ प्रॉपर रिकॉर्ड व्हाट हैपेंड। तो ये सारा बना, ये सारी चीजें हुई, ये सारा करते करते, और तो अब सबने मुझे ये बोला कि ये तो पॉइजन है, ये तो दिखाई दे रहा है। अब उन्होंने एक्सप्लेन किया, जैसे आपने बोला ना कि वो ताशकंद में 11 जनवरी को टेम्परेचर, मुझे अभी देखना पड़ेगा कितना भी देखना पड़ेगा, गूगल करके देखना पड़ेगा, आजकल तो हम देख सकते हैं, बट इट इज वेरी कोल्ड, डेली यूजली इज लाइक 7 degrees ऑन सो ऑफ। यस, अभी आजकल थोड़ा दिल्ली में गर्म चल रहा है, लेकिन दिल्ली इज वेरी कोल्ड ऑन दिस पॉइंट ऑफ टाइम। यस, तो वो डॉक्टर जैसे एक सौम्या चक्रवर्ती हैं, वो एम्बामिंग एक्सपर्ट है, एंड शी स्पोक टू मेनी एम्बामिंग एक्सपर्ट्स एंड अदर एक्सपर्ट्स हु वर एन एक्सपर्ट्स इन टॉक्सिकोलॉजी एंड मेनी थिंग्स। ही सेड द बॉडी जस्ट कैन नॉट ब्लोट लाइक दिस, ब्लोटिंग इज कम्स आफ्टर प्यूट्रिफिकेशन ऑफ बॉडी, एंड प्यूट्रिफिकेशन हैपन्स यू नो इन विंटर्स आफ्टर 48 hours। ऊपर से आप कह रहे हैं बॉडी एम्बाम हो चुकी है, तो ये 4 घंटे में बॉडी कैसे भूल गई भैया, जैसे उसमें कोई साइंस ही नहीं है उसमें को आप, तो ये तो कोई भी आदमी बता देगा जो को टेली टेल साइन की समथिंग फिशी। एब्सोल्युटली यस, तो बोला कि वो मुझे बॉडी में जो कलर जो उनका उनका शास्त्री जी का रंग जो मुझे बताया गया, ही वाज लाइक पिंकिश, जैसे आप हैं उसकी ऐसा उनका रंग था, उनका पिंकिश शू था उनका शक्ल का, वो एकदम से वो जो ब्लैक ब्लूश पड़ गया, वो कह रहे वो हीमोग्लोबिन जो है ना बॉडी में रिड्यूस हो जाता है, उसका रिड्यूस होने के 2 कारण, या तो उनको कोई फांसी मसी लगाने से होता है या फिर आपके जहर से होता है। तो वो सब लिख के दिया उन्होंने मेरे को। तो मेरे साथ प्रॉब्लम ये होगी एज अ रिसर्चर कि ऑन वन हैंड आई फाइंड मेनी प्रॉब्लम्स इन द गवर्नमेंट वर्जन, दे आर लाइंग, दे आर नॉट चेजिंग द ऑब्वियस लीड्स, एंड ऑफ कोर्स देयर आर मल्टीपल फैक्टर्स। ऑन द अदर हैंड आई एम गेटिंग दीस काइंड ऑफ कमेंट्स फ्रॉम द एक्सपर्ट्स, सो व्हाट अदर कंक्लूजन वुड आई ड्रॉ इफ नॉट व्हाट हिज फैमिली डिड। यस, सो डेथ वाज नॉट नेचुरल, व्हाट डू यू थिंक वाज द मोटिव फॉर दिस इफ इट इज अ मर्डर?
Well, the motive for motive, there are three theories. The theory number one, that the Americans are behind it. And the reason given, as usual, is the Americans, you know, because Shastri was, you know, probably, you know, not, you know, towing down the American, you know, going not, I mean, he was like standing up to the American dictates. India was, you know, trying to, you know, we were trying to develop a nuclear weapon. And people link, you know, Homi Bhabha's death to this, because Bhabha's air crash happened a couple of days after Shastriji's death. Crash, you know, in Mont Blanc in Switzerland, and he died there. Yes. Or the plane blew up in the, you know, somewhere in the, on the mountains. So they said, this is the first theory. The second theory is that the, it's the KGB who have done it. So I'll come to it later on. And third one, there's an internal hand. Yahan se internal conspiracy koi hui. These are the three broad theories that we, you know, motives, as you said. Pehle ka maine, luckily, pehle ka answer dena bada aasan hai. Because America is the only country where some, I mean, Americans declassify. I mean, let's take, accept the fact. Wo declassify karte hain document. Not only that, in America, even CIA declassifies. और मेरे को याद है वहाँ पे अगर आप जाएंगे ना अमेरिका में जो नेशनल आर्काइव है उनका मैरीलैंड के अंदर उनका यूनिवर्सिटी में है वहाँ पे, वहाँ पे उन्होंने फर्स्ट फ्लोर पे उन्होंने CIA ने एक अलग से रूम ले रखा है. और मैं वहाँ गया था 15 में गया था मेरे ख्याल से, उसमें उन्होंने पता नहीं 30-35 million उसमें रिकॉर्ड्स उन्होंने स्कैन करके रखे हुए थे उसमें करके. तो उनको मैंने बोला था कि आप लोग इंडिया में आके ताजमहल देखने आते, मैं ये कंप्यूटर देखने आया हूँ. हम लोगों ने ये सो मच ऑफ इन्फॉर्मेशन दिस कंप्यूटर. So anybody can go. I was an Indian citizen. I just showed them my Indian passport. They just took entry and they allowed me to sit. And I sat and I saw many documents, photocopy, no problem. I took photocopies and I came back. That's all. This is how it functions, you know. आप भूल के भी किसी IB rock office के पास में मत चले जाना. यहाँ तो हालत ही माशाल्लाह. तो वो तो anyhow तो अमेरिका से बहुत information निकली है. For example, उस time Johnson उनका अमेरिका में राष्ट्रपति president था. Johnson ने He was recording his own conversations for his own benefit, not for making public. These are not public records. But it so happened, eventually, there something happened in America because of Watergate scandal, that now over a period of time, these records have also come out. The transcripts are available and you can hear Johnson speaking. So we can actually hear audio recordings of Johnson, what he was talking about immediately after Shastriji's death. You hear it, he's very somber, serious, concerned. Who should I send there? Should I go there myself? Or should the vice president of America go? Unki missus ke detail tha rahe, she's also very concerned. Then I go through the American record, CIA ka. Well, CIA is praising Sir Shastri throughout. They are making assessment at the highest level. India was not making nuclear weapons. Homi Bhabha ne chitthi likhi hai Lal Bahadur Shastri ko when he was the home minister and he was virtually running the country. Panditji was unwell. We are not making any weapons. CIA ने कहीं अपनी रिपोर्ट में लिखा कि इंडिया वाज मेकिंग वेपन्स, इसे दे आर नॉट मेकिंग वेपन्स, दे आर प्रेजिंग लाल बहादुर शास्त्री. बिफोर गोइंग टू ताशकंद, शास्त्री जी ने अमेरिकन को इन्फॉर्म किया कि मैं वहां जा रहा हूँ. ही केप्ट देम इन द लूप. वहां जाने के उनका जो लास्ट लेटर है शास्त्री जी का ताशकंद से, ही रोट टू द अमेरिकन प्रेजिडेंट प्रेजिंग हिम. उसके बाद में आपके अमेरिकन जो प्रेजिडेंट था या बाकी लोग थे, उनके जो इंटरेक्शन हुए हैं साइड बाई साइड विद अयूब खान एंड अदर्स, they all are giving the same story. They were very, I mean, they were against Russian, but on this point they were supporting them. They praised the Alexei Kosygin, who was the premier, who was in charge of the entire thing. So there nowhere you see not even a remote idea the support for this conspiracy theory that Americans are behind. No, they were totally supporting Shastri on this issue. They were praising him. I see. Mm-hmm. India was not, of course, not making nuclear weapons. And we have had full inquiry into Bhabha's, you know, plane crash. Puri French government ne inquiry kari hai. Kisi ko marna hoga, jahaj aapne udana hai, to samundar mein uda denge na unko. There are many other way, better ways of killing someone. Switzerland ke par Boeing jahaj ko uda dega, koi pagal hai, unko pata ki bum phatega, to 50 log, niche log mar jayenge, to puri inquiry ho jayegi. To, no, what I understand ki ye puri conspiracy theory ka karan kya hai, wo ye problem ye hai ki yahan pe bahut se log, khas kar jo ye Congress party ke log, bimari hai. ये सारी चीज़ों में ये अमेरिकन को ब्लेम ठोकते हैं. जब हमारी कंट्री में इमरजेंसी लगी थी तो उन्होंने बोला कि अन्ना, ये आपका JP जो है ना वो CIA का एजेंट है. इज एन ओल्ड अब्यूज. हूएवर यू डोंट लाइक यू कॉल हिम एन CIA एजेंट. दे कॉल्ड पीलू मोदी ये CIA एजेंट बिकॉज ही वाज मैरिड इन अमेरिकन. देन अन्ना हजारे मूवमेंट हैपन इन दिल्ली वट एवर अरविंद केजरीवाल, दे कॉल्ड हिम अन्ना हजारे द CIA एजेंट, अमेरिकन एजेंट है. एंड देन योर दिस 26/11 हैपन इन मुंबई. So they said there's an IB, CIA and RSS plan, ploy.
And then when Rajiv Gandhi was killed, they said Rajiv Gandhi was also killed by the Americans. And this, mind, believe me, this was stated by our Home Minister, Ms. S.B. Chavan, in Parliament, on the floor of the House. Can you imagine this thing? Can you beat this? The gentleman who receives information from the director IB, the Home Minister of the country, S.B. Chavan, is making public statement on the floor of the House, accusing Americans of having had a hand in the, you know, killing of Rajiv Gandhi because he has become so powerful that, you know, Americans are afraid of him. What kind of nonsense is that? And Americans rejected. There was a debate in American. There was a congressman, Doug Bireiter. He ran in, you know, बहुत उनको उल्टा सीधा बोला ना, मैंने फ्लोर बोला ना, क्या पागल लोग हैं इन लोग बैठ करके। एक आपके बम्बे में बैठे हैं आजकल, वो क्या नाम है आपने, सुधींद्र कुलकर्णी जी, ये भी आर्टिकल लिख दिया बैठ के कि सारे अमेरिकन इन्वॉल्व है, उसका भी नाम लोगों ने मजाक उड़ाया वाशिंगटन पोस्ट से कि क्या पागल आदमी है। So this is what happened. So and the interesting thing is ki all the while when you are leveling these allegations against Americans, your own children are, you know, sitting in that country. When when government of India, the people were making allegation that the America was responsible for, you know, the killing of Rajiv Gandhi, Rahul Gandhi was in Harvard University. And Narasimha Rao was writing chithiyan to the American president ki bhaiya uska dhyan rakhna, uspe threat hai Khalistani ki. To kya mazak bana ke rakha aap logo ne? That is, I think, as a fault of the Americans. कि आपको गाली भी देंगे लेकिन बच्चे भी आपके अपनी आपके अपने कंट्री में सेटल होने के लिए भेजेंगे ये लोग। तो ये एक बड़ा लार्जर प्रॉब्लम आ जाता है। तो दिस होल आइडिया अबाउट अमेरिकन्स हैविंग अ हैंड इन दिस थिंग इज कंप्लीटली नॉनसेंस बिकॉज वी हैव प्लेंटी ऑफ रिकॉर्ड्स। कुछ नहीं है ऐसा करके। अरे जॉनसन तो बहुत फेवर में था, उसी के चक्कर में तो इंडियंस को सिटीजन बनना शुरू दिया, उसने अलाउ किया ना, पहले इंडियंस कुड नॉट बिकम अमेरिकन सिटीजंस। True, yes. It was only Johnson who brought out the act in 65-66. That Indians could also become citizens of America. Otherwise, Indians were not, court ne mana kar diya tha. Aapko citizen nahi banne denge yahan ka country. Johnson wo aadmi hai. To kuch nahi mila. Sab kuch kori bakwas, conspiracy theories of the highest order coming from the Congress party ranks. Now, the second thing is very important. The idea about, you know, Russians, you know, behind KGB. Now, here the, what is most interesting is that I was in, you know, giving lecture in Vadodara, Gujarat में, और मैंने लोगों से पूछा वहाँ पे, बाद में ये पेपर में छपा है वहाँ पे, उसमें उसमें आया है, मतलब गुजरात समाचार में आया था ये मेरे स्टेटमेंट के ऊपर। आई आस्क्ड देम कि आप लोगों ने कभी दाया भाई पटेल का नाम सुना है? नो वन हैज अ क्लू हु इज दाया भाई पटेल। इतने पटेल रहते हैं यहाँ पे। तो दाया भाई पटेल वाज सरदार पटेल सन। पीपल ऑफ इंडिया नॉट इवन नो कि सरदार पटेल हैड अ सन ऑल्सो। He was a member of parliament, not one term, two, three terms at least. Daya Bhai Patel was very vociferous in this case. Actually, before me, he was the one who started writing a book on this case. He couldn't write a book, but he wrote a booklet, 50-60 pages. It was titled, Was Shastri Murdered? Sign of interrogation. And he went on to suggest Shastri was murdered, bumped off, and he indicted both the KGB as well as Government of India for cover-up. An interesting thing on that is, the best library probably in Delhi is the Central Reference Library. It is housed in a building called Shastri Bhavan, named after Lal Bahadur Shastri ji. Jitna government ka briefing hai Shastri Bhavan mein hota hai. Yahan pe agar aap abhi aaye na to yahan pe information broadcasting ministry ki hai, to government ka jo statement media ko dete hain wo Shastri Bhavan mein dete hain. To wahi uske piche mein hai top security area, aapko ghusne denge nahi wahan pe hum log. वहाँ पे सेंट्रल रेफरेंस लाइब्रेरी है। ये बुकलेट मुझे वहाँ नहीं मिली, वहाँ सब मिल जाता है, सब किराए मिल जाते हैं, पर ये बुक वहाँ नहीं है। आई वेंट टू कैलकटा, नेशनल लाइब्रेरी इज नॉट इन दिल्ली, इट्स इन कैलकटा फ्रॉम द डेज ऑफ ब्रिटिश। मिलियंस ऑफ बुक्स आर देयर, ह्यूज मैसिव लाइब्रेरी, बहुत सारा अंडरग्राउंड भी है, सब कुछ मिल जाएगा आपको वहाँ पर, ये आपको नहीं मिल रही। मैंने बहुत जगह ट्राई किया, हाँ अमरीका में मिल गई मेरे मेरे को ये। अब उसमें लिखा उन्होंने लेवल चार्जेस, स्टमक वॉश हुआ, ये प्रॉब्लम है, दीज पीपल आर अहेड ऑफ देयर टाइम्स। They were leveling these charges back then. Nobody listened to them. Now I find that the booklet has gone missing from the Indian libraries. So ye again a doubt raise ho raha ki ye ko selectively cooperation chahiye logon ne ki hatao usko yahan se. Now the problem with me, the, you know, why I don't support the thesis of Daya Bhai Patel that the KGB was behind it for whatever reasons and all that. Multiple reasons, but basically, you know, I feel, koi bhi aadmi jo galat kaam karega, wo usko chupayega. Yeah. वो उसको कवर अप करेगा, वो उसको जैसे हमारे गवर्नमेंट कर रही है कवर अप करेगी, हमें फाइल नहीं देंगे आपको, ना रहेगा बांस ना बजेगी बंसरी। रशियंस डिड टू थिंग्स व्हिच आई थिंक वुड अब्सॉल्व देम ऑफ द गिल्ट ऑफ एट लीस्ट इन दैट पर्टिकुलर डे व्हाटएवर हैपेंड। ए, दे ऑफर्ड पोस्टमार्टम टू अस,
इट इज वी हु रिफ्यूज टू हैव गेट द पोस्टमार्टम डन. तो वो तो ऑफर किया था हम लोग को, ये लोग जो हमारा जो सत्य और अहिंसा के पुजारी है इन्होंने मना करा है. दूसरा ये कि उन्होंने वो कुक को अरेस्ट कराया उन्होंने, और हम कुक को क्लीन चिट दे रहे हैं यहाँ बैठे बैठे. यस, अगर उन्हें गड़बड़ की होती वो कभी भी ये दो काम नहीं करते. आई थिंक दीज आर वेरी सॉलिड ग्राउंड्स ऑन विच आई वुड नॉट, एंड ऑफ कोर्स इट डजंट मेक एनी सेंस यार. वहां पे आप एक सबमिट कर रहे हैं, शास्त्री इज देयर अकंपनीड बाय 60 पीपल, इंडियाज डिफेंस मिनिस्टर इज देयर, इंडियाज फॉरेन मिनिस्टर इज देयर, ऑल द सेक्रेटरीज आर देयर, 60-65 लोगों का डेलीगेशन है, पूरा वर्ल्ड का मीडिया वहां पर है, आप उसको वहां मारेंगे? अगर खबर लीक हो गई कि मारा कुछ गड़बड़ किया, कोई भी आदमी सोवियत रशिया में नहीं आएगा अगली बार में. Yeah. तो nobody would do such a silly thing. It doesn't make any sense. In any case, why, I mean, they, so I very much I don't support the line. You know, the Russians are behind it. I can understand maybe later day they help government in covering up this entire matter. But then certainly not that point in time. They were definitely behaving in a very, you know, natural way. Our people were behaving in a fishy way, I would say. And then comes the, you know, third part. There's something wrong with us, which I think it is the case. Now the problem with me, I cannot, you know, the dots, I cannot connect them fully, but then the dots are like this. And the dot, like, directly Mrs. Gandhi's name was taken in Parliament. Inka haat hai usme. Aur wo T.N. Kaul saab unke relative the. Unka naam muchla. वो मोहम्मद जान के बारे में बाबा यू लोग बात है. मोहम्मद जान वाज दी एम्प्लॉयर दी एम्प्लॉई ऑफ द टी एन कॉल, द कुक दी मास्टर. तो ये बात उछलने शुरू हुई. उसके बाद में करते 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 उन्होंने एक आदमी को और जो नाम लिया वो था धर्मा तेजा. और धर्मा तेजा क्या चीज थी कि आजकल जो हमारे मल्या साहब हैं ये उनका बाप था. थिंग्स दैट ही डिड मिस्टर मल्या कैन नॉट इवन इमेजिन. उस जमाने में 60s में गवर्नमेंट के पैसे से लेकर के उन्होंने पता नहीं कहाँ कहाँ उन्होंने फ्लैट फ्लूट बना दिया अमेरिका, अमेरिका में कंपनियां खोल दी करके. पहली बीवी अमेरिकन थी, होटल मर गई, कंट्रोवर्सी होगी, दूसरी बीवी को यहाँ पर लेकर के आ गया. दरबारी था पंडित जी के टाइम पे, दरबार में रोज की लगती थी हाजरी इसकी. तो बड़ा फेमस उनका डायलॉग था कि पंडित जी ने बोला कि ही वॉन्ट टू ओपन सम शिपिंग कॉरपोरेशन. तो पंडित जी बोले कि थोड़ा कुछ दे दो इसको, थोड़ा कुछ दे दो. वो 20 करोड़ का अपने कितना उन्होंने क्लियर कर दिया उस जमाने में. 20 ये जो पैसा बहुत ज़्यादा था मतलब. तो इसका नाम सब लोगों ने लिया. People asked point blank question on the floor of the house. Advani also asked, ki was Jayanti Dharmateja in Moscow that day or not? You know what was government's answer? He was not in Tashkent. He was not in Tashkent. No, no. Was he in Moscow or not? He was not in Tashkent. Huh, I see. So is tarah ka allegation lagaya gaya. अब इसमें तीन जो ये पूरी थ्योरी है, कंस्पिरेसी थ्योरी आई कॉल इट, उसके तीन चार पिलर्स हैं. पहला पिलर ये है कि पीपल क्लेम दैट द रिलेशनशिप बिटवीन शास्त्री जी एंड इंदिरा जी वर नॉट गुड. द सेकंड थिंग दे क्लेम दैट इंदिरा गांधी वाज यू नो बिकेम द बेनिफिशियरी ऑफ द शास्त्री जी बिकॉज शी बिकेम प्राइम मिनिस्टर एंड शी वाज प्रॉब्ली मोर ओपन टू रशियन देन शास्त्री वाज नॉट. और तीसरा नाम इन्होंने इसका लिया कि ये जो कैंडिडेट है वो ये आदमी है अपना धर्मा तेजा. तो वहां पे प्रॉब्लम क्या हो रही है, पहले ऑन फर्स्ट काउंट यस देर आर क्रेडिबल रीजंस कमिंग फ्रॉम वर्चुअली हॉर्सेस माउथ. इंदिरा जी के रिश्ते शास्त्री जी से अच्छे नहीं थे. ही वॉज गोइंग टू यू नो रिमूव हर फ्रॉम द कैबिनेट, ही वॉज गोइंग टू सेंड हर टू इंग्लैंड इंडियाज हाई कमिश्नर. ही डिडंट गो अलॉन्ग वेल विद हर. सो दिस इज ट्रू, दिस देयर इज नो डिस्प्यूट अबाउट इट. उनके रिश्ते अच्छे नहीं थे. हाँ, बट इट डज नॉट मीन दैट यू नो whatever happened yeah. is her fault. I have to be very you know truthful and I have to be, there are dots. I'm sorry, I don't find all the dots, but whatever dots are there, I'm just telling you this is what happened. Yes. Now the second point which people make is that she was a beneficiary. Unfortunately, I, because we have had no declassification of whatever, and whatever little has come from the American side. The American side is saying that she was an accidental prime minister. So she was not technically not a beneficiary of that thing. So she is not, how can she, and she was a nobody. And I mean, why would, then how can I implicate her on this thing? Of course I can't. Now, Dharma Teja was definitely close to her. There's no doubt about it. Close to her father, Sanjay and Rajiv used to call him Uncle Teja. He was a local guardian in England. He was given a freedom in the Congress time. He was a very good friend of TN Calls. Used to visit him. He was 65, definitely a couple of months before Shastriji's death, he was definitely in Moscow meeting his old friend. But my problem is that even all these things are true,
And there are other factors. For example, you know, when the Shastriji's body was brought to India, Palam Airport, people around Mrs. Gandhi for whatever reason were smiling. So that visual thing is in front of us. But that can only prove that they were not mightily displeased by the turn of events. That's all I can conclude. Yes. I cannot conclude anything more than that. I have to also think 100 times. Mrs. Gandhi is a stalwart of our history. She is a former prime minister of country. She has done so much for this country. You know, to make that kind of allegation which people made in parliament is not done. I cannot do that unless until I see sufficient reasons for it. So my conclusion to yahi hai ki A, the death is not natural. B, the American theories is cock and bull variant. It has nothing to stand on. Complete nonsense, gibberish. Russian, I don't think they were having any hand in that particular point in time. So that's out. But what I conclude, there's something, some kind of a cover up. There's something terribly wrong with us. What that is, we need to find out. So that should be the agenda in 2022. You and me are not here just to discuss history. We want to take lessons from it. Yes. We want to take the whole thing forward. So here, the way forward is we must do something so that there's a finality, you know, is achieved in this case. So that is something we should be discussing all the time. Right. Now I have this question. Who had the power to cover this up? Who had the means to cover it up? Because is it possible that only India participated in the cover-up? Or was there some Russian involvement as well? Because they seem to have done some embalming which was botched, and they seem to have also, maybe they suspected something is wrong, but eventually, did they also participate? Answer could be that Russians suspected that something is wrong. They were not allowed a postmortem by government of India. So they did whatever they could because there was a protocol. They had to, you know, they would probably took out, you know, some samples and all that. For example, one of the doctors I consulted, he gave me inviting in, Dr. Sayan Biswas. So he said that what happens if you cannot do the postmortem, there are other ways to find out whether or not the, you know, poison has been put in the body. Sometimes in the eyelid, you know, from here, they take out this liquid. That can also tell. From blood, they'll take out some organ. Also, there's a spinal, you know, spinal fluid. Some kind of fluid is there in the spinal cord. So they take that out sometimes. Even that can tell you. So he was telling me the usual, and he has given me inviting some, the usual way of doing it from the somewhere, you know, lower back, they take this thing out. But there are instances when they actually make a hole in the back of the neck and take out the spinal fluid just to figure out whether there's something wrong or not. So it seems to me that, you know, Russians were trying to make sure what was it. Obviously, it is a duty because they had suspicion that something is wrong. So since they were not allowed postmortem by the people of Truth and Ahimsa, so they probably, that's why they, you know, did whatever they could. So, and that's why, you know, we have these, you know, informations of these facts on record. So in that case, the Russians would know, they would have information and data about what happened. Yes, Russians would have a thick dossier with them. Yes, yes. But somebody is organizing as a big host of international summit for the first time they're doing it, and it has never happened in the history of, you know, I mean, modern history of international, you know, relationship. No head of the state has gone and died like that, and they would be aware that after some time people will start, you know, spinning conspiracy theory. For all, you know, Americans will start, you know, saying that you've killed him. Not only for that, for to keep the record clean for posterity's sake, for whatever reason, the Russians will maintain a detailed record of it. They will have the interrogation reports of Jan Mohammed. They would have interrogation reports of this fellow. They must have spoken to the attendant. They must have asked what really happened there. They must be having those, you know, transcripts, if not the tapes of the last conversations, because they were tapping Shastri. The room was bugged. So they will have a very interesting thick dossier with them. The point is, how do we access it? We cannot do it until we first declassify our own information. Yes. Otherwise, how do we tell them to do it? Because we haven't done it yet. We haven't done it as yet. And then the problem is that I have logo se puchta hu ke duniya mein wo kaun sa desh hai jisne puri sansar ke andar, sirf sansar mein, sirf desh ki baat nahi kar raha, wo kaun sa desh hai jisne pure sansar mein satya aur ahimsa ko phailane ka theka liya hua hai. दुनिया में सबसे ज्यादा शांति की बात कौन से देश के नेता करते हैं? हम करते हैं. हमारे प्रधानमंत्री के लेक्चर सुन लीजिए, क्या क्या बोलता है. मैं मोदी जी की बात कर रहा हूं.
पढ़िए क्या लिखा उन्होंने न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर गांधी जी के 150th ईयर में, या हमारे फॉरेन सेक्रेटरी ने क्या स्टेटमेंट दिया 2015 में यूएन असेंबली में। हम तो उनके पाथ पे चल रहे हैं, हम तो सच बोलने वाले लोग, हम तो झूठ बोलते नहीं है। तो जो देश सत्य और अहिंसा का पुजारी है, अगर वो अपनी फाइलें पब्लिक नहीं कर रहा तो रशियंस ने क्या दुकान खोल रखी आपको फाइल देने की? आपको वो क्यों देंगे? आपको फाइल क्यों देंगे? एग्जैक्टली एक वो ना कहानी है ना आपके, वो हमको बचपन में सुनाते थे कि जो हिरन होता है ना, वो डियर होता है, उसके पेट में कस्तूरी होती है, उसे खुशबू आती है कस्तूरी की, तो वो कहते हैं वो ढूंढता रहता है खुशबू आ कहाँ से रही है। ये पूरा नेताजी वाले केस में, शास्त्री वाले केस में हमारे भी ये प्रॉब्लम हो रही है, हमें वो आ रही है, उसकी स्मेल आ रही है, और हमें लगता है वो स्मेल रशिया में आ रही है, वो स्मेल अमेरिका, अरे वो अमेरिका रशिया में नहीं, वो सारी स्मेल आपके अंदर ही है, आपके अंदर है वो सारे। अपना तो खोलो भैया, मालमत्ता आपके पास में, आप क्यों अंडर एस्टिमेट करते हो रॉ वालों को, आईबी वालों को? ये बड़े मेटिकुलस हैं रिकॉर्ड बनाने में, ये बहुत मेटिकुलस है। हम लोग, हमारी बहुत एक्सपर्टीज है, वर्ल्ड की ओल्डेस्ट स्पाई एजेंसी है आईबी, ये तो आप ही बनाई 47 में इन्होंने सीआईए है, ये तो आईबी तो चल रही है 1835-36 बना के बैठे हुए। दे आर वेरी मेटिकुलस, दे डू वेरी फाइन जॉब। एक एक आदमी की पूरी रिपोर्टें बनी होंगी, जितने आपके वो साथ में डॉक्टर चोक काम पे आया था उसकी पूरी रिपोर्ट। एंड आई फाइंड समथिंग वेरी वेरी फिशी, इवन व्हेन सुभाष चंद्र बोस डाइड इन 1945, यू नो व्हाट टाइम वाज 1945, पीपल टुडे कैन नॉट इमेजिन व्हाट वाज इट लाइक टू बी बॉर्न व्हेन यू नो नरसिम्हा राव वाज द प्राइम मिनिस्टर। द वर्ल्ड वाज अ डिफरेंट प्लेस बिफोर, इंडिया वाज अ डिफरेंट प्लेस बिफोर नरसिम्हा राव बिकेम अ प्राइम मिनिस्टर, यू वुड रिकॉल इट। और राजीव गांधी के टाइम पे तो हमारा कम्युनिस्ट कंट्री था, हमारा बुरी हालत उन्होंने कर रखी थी, पूरा ना मार्केट बंद कर रखा था, खुद के बच्चे इनके अमेरिका में बैठे थे, लेकिन हमको इन्होंने थर्ड रेट उन्होंने समाज हमारे को छिप रखा था। तो ये तो इस तरह का प्रॉब्लम है, ये इस तरह का हमको तो हमें अपना, जब तक हमारा अपना रिकॉर्ड बाहर नहीं आएगा, जब तक हमारी चीज बाहर नहीं आएगी, हम लोग दूसरी कंट्री से नहीं पूछ सकते। सो द वे टू गो अबाउट इट शुड बी, हाँ आई वाज टेलिंग व्हाट सुभाष बोस थिंग 1945 में जो सुभाष बोस मारा, इट वाज एन एंटायरली डिफरेंट वर्ल्ड, सेकंड वर्ल्ड वॉर। बट इवन देन व्हेन ही वाज रिपोर्टेड दैट पीपल हु आर क्लेम टू बी विटनेसेस ऑफ द प्लेन क्रैश और द इवेंट सराउंडिंग हिज लास्ट डेज व्हाटएवर, ऑल काइंड ऑफ पीपल राइट एंड रॉन्ग, दे वर कोटेड बाय लोकल मीडिया, दे गिव इंटरव्यूज। व्हाट आई फाइंड मोस्ट वेरी वेरी सस्पिशियस, कि व्हेन लाल बहादुर शास्त्री डेड, देयर वर 5 पीपल विद हिम, रामनाथ वाज, डॉक्टर चुग वाज देयर, देयर वर 3 गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, दे वर ऑल लिविंग इन दिल्ली। इनफैक्ट पार्लियामेंट में लोगों ने, उन्होंने बोला कि उनका स्टेटमेंट क्यों नहीं आप हमको देते हैं, तो उन्होंने कहा हाँ हम उनको डॉक्टर चुक को बुला लेंगे, वो ही विल मेक अ स्टेटमेंट बिफोर द पार्लियामेंट। नेवर केम, नॉट वन ऑफ देम एवर स्पोक टू एनी मीडिया। व्हाई नोबडी एवर बॉदर टू गो एंड टॉक टू डॉक्टर चुक? वेरी स्ट्रेंज। नो इट्स नॉट स्ट्रेंज इन द सेंस कि बिकॉज देयर वाज एन एलिगेशन इन द कोर्स ऑफ डिबेट, उनका मुंह बंद किया गया। तो जो मैं बनाए मेक द चार्ज की देर अ कवर अप एट द गवर्नमेंट लेवल, देर मल्टीपल रीजन, नॉट जस्ट वन रीजन ऑन विच आई एम बेसिंग माई होल एलिगेशन, आई एम स्टिकिंग माई नेक आउट। ये अब एक भी आदमी का स्टेटमेंट मुझे किसी पेपर में, किसी मैगजीन में नहीं मिल रहा, एक वर्ड उन्होंने चू नहीं किया उन्होंने। एंड वी डू आई एक्सपेक्ट कि जब वहां से वापस आएंगे, वो चुग आ रहा है, रामनाथ आ रहा है, रामनाथ वॉज ही विटनेस टू होल थिंग, चुग वॉज देयर, एम एन साय, और वो आदमी जो आई बी का ज्वाइंट डायरेक्टर है, उसने कोई रिपोर्ट नहीं फाइल करा होगा आई बी में कि 1 बजे ये हुआ, तो वो कहाँ रिकॉर्ड का है? मुझे निकाल के दो मुझे। प्रधानमंत्री है सुभाष बोस के बारे में तो आपने ये, आप गोली देते फिरते हो कि साहब वो तो अंग्रेजों के जमाने की चीज है। अच्छा बेटा, तो ये 66 में अंग्रेजों का चल रहा था क्या? सो दिस इज हाउ, सो वी नीड टू गेट, तो द फोकस ऑफ द होल थिंग शुड बी टू गेट द फाइल्स डीक्लासिफाइड। लेकिन आज डीक्लासिफाई क्यों नहीं कर रहे? तब उस समय के सारे लोग मर गए हैं मोस्टली बाय नाउ, सो हु स्टिल स्टैंड्स टू लूज समथिंग? मैं तो डिमांड प्लेस कर रहा हूँ, मैं तो आरटीए फाइल कर चुका हूँ उसके ऊपर, जहां जहां मुझे फोरम मिलता है मैं ये बात करता हूँ कि फाइलें पब्लिक होनी चाहिए। शास्त्री जी की फैमिली ने पब्लिकली बोला है, अनिल शास्त्री ने बोला है, सुनील शास्त्री ने बोला है, सब ने बोला फाइल पब्लिक करो। नो आंसर, नो रिस्पॉन्स। और सेंट किसी और ने 2-3 साल पहले सेंट्रल इन्फॉर्मेशन में केस कर दिया था, तो सेंट्रल इन्फॉर्मेशन कमीशन ने अपॉइंटेड एक ऑर्डर इशू किया कि प्रधानमंत्री मोदी जो है फाइल पब्लिक करें इसकी। देयर इज नो रिस्पांस। द कैट हैज टेकन द टंग ऑफ पीपल फ्रॉम द बीजेपी। सारे इश्यूज पे तो ये लोग बहुत बोलते हैं, इसमें इनकी बोलती बंद हो जाती है। यस, तो शास्त्री जी के डेथ के बाद कौन सी पॉलिसीज
को हटा दिया गया, कौन सी नई पॉलिसीज आ गई, मींस हाउ डिड इंडिया चेंज? आई डू नॉट नो, बट व्हाट आई, ऑफ कोर्स वन वे इंडिया चेंज बिकॉज़ दिस इज नॉट माय डोमेन, बट देन ऑफ कोर्स वी गॉट क्लोजर टू रशियंस. यस यस, सो जियोपॉलिटिकल रियलाइनमेंट हो गया शास्त्री जी के डेथ के बाद. हां, बट देन इट इज happened on its own. It's not, I will not link it to Shastriji's death and so on and so forth, because there is no evidence to, so to speak, that Russians were able to, there are allegations that Russians are responsible for making one person the prime minister, but unfortunately I have no evidence for it. Till such time I see logical evidence for it, I will not talk about it. I've heard that somebody told me that the Russian minister was sitting here in Delhi after Shastriji died, and till such time the new decision was taken, he didn't leave Delhi. I have to have data with me. Even if it is coming from the American side, anybody's side. But I have to see the data, only then I can draw a conclusion. I'm helpless. You and me are helpless. We have to have records. We have to have credible information. We are not conspiracy theorists. No, not at all. I have to have data in front of me. How can level such serious charges against, you know, people who are great? Indira Gandhi was a national great. I admire her for many things that she did for our country. No problem, eh? Lekin wahi ki, I think what we need to do in this agenda time is to, rather than discussing what happened 60 years ago, we must talk what is happening right now and why this government is not declassifying. That is the point today. So I know what is the cap. Shastri ji ka jo cap tha, jisme blood hai, usko aaj analyze nahi kar sakte kya? Aap karna chahe to, aapne Bhamri Devi ka naam suna aapne murder case ka? Yes, yes. Do you know how this case was cracked? Nahi. भमी देवी की बॉडी नहीं थी, क्योंकि मंत्री ने मार मुर के बॉडी को उसने जंगल में गाड़ दिया था. ठीक है, अब बिना बॉडी के आप प्रूव ही नहीं कर सकते कि बंदा मारा है. द प्रॉब्लम विद नेताजी सुभाष चंद्र बोस डेथ इज कि नेताजी बॉडी वाज नॉट अवेलेबल, देयर वाज नो फोटोग्राफ ऑफ, हाउ डू यू प्रूव दैट ही इज डेड? इट्स ओनली हियरसे. तो द प्रॉब्लम विद भमी देवी, वी नो दैट शी इज मिसिंग, शी इज पुअर वुमन इज नॉट देयर, शी इज गॉन, बट यू डोंट हैव द फिजिकल प्रूफ दैट शी इज गॉन. सो यू हैव टू हैव बिफोर, अदरवाइज यू कांट प्रूव इन कोर्ट ऑफ लॉ दैट शी इज गॉन. CBI did the inquiry and they located her remains somewhere in a jungle in somewhere in remote part of the Rajasthan, whatever. Wo haddi khod ke nikala aur unhone American FBI lab ko bheja testing ke liye. And the American FBI lab did the conclusion ki the remains are of this Bhumi Devi, and then the case was cracked. I see. To Lal Bahadur Shastri ne kya baat ki ki uski aap topi bhejo Americans ke paas mein, hamari agar lab nahi kaam kar sakti. So then you can do anything, everything you want. In fact, it is so blatant in Subhash Bose's case. I'm just going astray and I'm, there's a controversy about Subhash Chandra Bose's, you know, remains in Japan and a DNA test. Do you know how easy this is to do? First of all, the ashes are not in Japan. They are in Japan. The possession of the physical custody is with the one Japanese fellow whom we give money, a priest. The actual custody is with our ambassador in Tokyo since 1950. Really? It's not the Japan government. Yeah, it's all open. Wow. So if you want to get a DNA test, you can call tomorrow morning the foreign minister to call ki bhaiya vaati nikalo uska hum test karte hain. Ab kisi ko pata nahi, zarurat bhi nahi aapko. Nahi aap mere sath karna, aapko bada maza aayega. Abhi to bahut kahani hai DNA ne. To point ye hai ki usme aap chaho to aise DNA test yun ek din mein ho jayega agar wo karna chahe to. Jaise ki maine kaha na ki agar ye case Shastri ka nahi hota, koi urban naxal ka hota, तो पूरा यूनाइटेड नेशन मेरे फेवर में सपोर्ट में आ जाता है. ये लोग बवाल मचाते थे पूरे वर्ल्ड में जाकर. बिल्कुल, यस. तो वो प्रॉब्लम है कि उसमें कोई सपोर्ट सिस्टम नहीं है, कि जिन लोगों ने इशू को रेस किया, जिन्होंने इन इश्यूज के बारे में बातचीत करी, अडवाणी जी भी अभी बैठे हुए हैं, वो सारे चुप होकर बैठ गए इस बात पे. अब प्रॉब्लम क्या हो रही है, मुझे प्रॉब्लम जो मुझे समझ में आ रही है, मतलब द रीजन व्हाई इट कांट बी डन टुडे इज दैट द प्रॉब्लम विद opening the Shastri file is ki invariably if you open the Shastri file, it will go to Subhash Chandra Bose file as well, because the family and everybody is saying it is, these cases are interlinked. In fact, that fellow, the Congress president of Delhi Pradesh, Jagdish Qureshi, he made public statement before Commissioner of Inquiry that Shastri was going to reopen the Subhash Bose case. He was bumped off because of that reason. So anyhow, suppose the government announces we are going to, you know, come out clean, we're going to make public, you know, files of, you know, Lal Bahadur Shastri from the IB and all that. Ab usme char reference Subhash Bose ke nikla hai. Wo kahega Subhash Bose ki file bhi kholo. So then it become big problem for them. Ki Subhash Bose ki jahan file khulegi na, to Gandhi Baba ke problem hone wali hai. I see. Aur Gandhi Baba ka jo sabse bada advantage jo hai abhi, wo khaskar inko ab samajh mein aa gaya BJP walon ko power mein aane ke baad mein, ki Gandhi Baba brand jo hai, it sells in America and Europe. That is the biggest strength of the brand.
They don't care what people say in India and on Facebook, Facebook and Twitter. They know one thing very clear. You go to London, Parliament Square, there's a Gandhi Ji's Murti. अरे उनको ऑनरेबल एग्जिट दिया उन लोगों को यहाँ से हम लोगों ने एक झटके में उनका वॉर क्राइम्स हमने वॉश आउट कर दिया द ब्रिटिश वेंट विद अ क्लीन स्लेट बिकॉज ऑफ दिस नॉनसेंसिकल यू नो दिस हॉक्स ऑफ यू नो दे वेंट बिकॉज ऑफ अहिंसा नो वॉर क्राइम्स चार्जेस वर प्रेस्ड अगेंस्ट देम दे लूटेड आवर कंट्री एंड यू गेव देम एन ऑनरेबल एग्जिट विद दिस थ्योरी विच सूटेड देम सूटेड यू बिकॉज इट सूट्स देम इट सूट्स ऑल द पीपल इन यूरोप एंड अमेरिका. So the tomorrow when you bring the whole thing out of Subhash Bose, this will impact that brand. And the problem with the government, they cannot promote Subhash Bose in America and Europe. And all yes, our right. people in the high post, especially in the foreign office, oh, unka to khandan ka agenda hai ki mere ko bacha settle karna hai America mere ko apna. Wo to aapko mujhe pagal banate hain ki sahab hum to non-land country hai, main non-land hoga tumhare ghar mein tumhare bacche to America mein baithe hue. Aur tum log ki notangi ka hasat kar rahe ho baith kar ke aap log. So inka pura agenda is very evident in the case of Subhash Bose. It's driven from the Western perspective of the whole story. They refuse to, you know, take an Indian perspective. Everybody in India is abusing Hitler at left and center. अरे भैया हिटलर ने हमारे कितने बंदे मारे बताओ ना. चर्चिल ने मारे उसकी माँ बहने करो चर्चिल किया वहां नहीं करेंगे लंदन में अच्छा सेटल करना है हमको. चर्चिल साहब ठीक थे जो आपके बंदों को मार गए. तो यहाँ का ये स्क्यूड जो इनका तरीका ना तो वो हो नहीं पा रहा. सिस्टम इज नॉट इन फेवर. सो द प्रॉब्लम विद द शास्त्री केस इज इट विल लीड टू रीओपनिंग ऑफ द नेताजी केस एंड दिस इज व्हाट दे फियर. उसके बहुत इंप्लीकेशन है. एक मैंने बात लोगों को मजाक में की थी. मैंने अमेरिका में जब मैं लेक्चर में गया कि वहाँ वो वाटरगेट स्कैंडल का नाम सुना होगा. दोज हु डू नॉट नो वाटरगेट स्कैंडल इज द मोस्ट नोटोरियस स्कैंडल इन द हिस्ट्री पॉलिटिकल साइंस एंड सो मच सो दैट आफ्टरवर्ड्स यू नो एनी टाइम एवरी टाइम एनीथिंग हैपेंस एनी स्कैंडल ब्रेक्स इन एनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड पीपल वुड से इट्स अ गेट. लाइक हमारे यहाँ मनमोहन सिंह में कोल गेट स्कैंडल हो गया था ना कि कोले की खदानों में पैसा खा गए थे तो कोल गेट. तो गेट वर्ड वो वाटर गेट से आता. नो वाटर गेट वॉज नथिंग बट अ बॉस्ट अप ऑपरेशन बाय निक्सन एडमिनिस्ट्रेशन. ही वाज दे वर ट्राइंग टू स्नूप ऑन दी opposition party. So they sent some people to, you know, plant those, you know, hearing devices in that complex of buildings, which is known as Watergate complex of buildings. Aur pakde gaye wahan pe jaake log. Main unko wahi bola ki tum log amateur aadmi ho, agar ye pakde tum isliye tumne hamare paas unko bheje training ke liye Delhi mein. Hum aapko sikhate hain kaise ye dibiyan kaise lagaye jaate hain, kaise phone tap hote hain. We are master in this game. Master. Trained by the British and then we mastered the art like Jedi arts होती है. हमारी arts है, हम जासूसी करने के, हम tapping करने के गुरु हैं. हम लोगों ने 30-35 साल तक सुभाष बोस को लेकर के हमने पूरे दिल्ली बॉम्बे मद्रास हर जगह हम लोगों ने 100-150 लोगों को टैपिंग करी है. किसी को कानो कान खबर नहीं हुई. Nobody came to know anything. Till such time by mistake 2 files came out and I blew the lid on. मैंने उसको उठा कर डाल दिया पब्लिक पे. इतने बड़े उस्ताद किस्म के लोग पकड़े नहीं जाते ना. वो तो पकड़े, वो तो अमेचर आदमी था वो निक्सन जो था, कि तुमसे इतना छोटा सा तुमसे काम नहीं हुआ. बातें बड़ी बड़ी कर रहे हैं हम लोग, बड़ा ये है वो है CIA है प्लांट हम कहना. अरे क्या हम बताते हैं तुम्हें कैसे डिब्बे लगाते हैं, कैसे फोन टैप होते हैं, कैसे कुछ रिकॉर्डिंग होती है. वी आर गुरु इन दिस गेम. 1960s में एक और And would you believe the now there is no Tashkent is not part of Russia, is part of Uzbekistan. The Uzbeki prime minister or president, whoever the head of the government is, he made a public statement, I'm willing to help government of India if they want to inquire into this matter. No answer. So why are we still so intent on keeping the lid on this thing? Who still benefits from this? The system, you know, benefits from it because system has nothing to gain by getting the truth out. The system, the matrix, you know, the whole matrix in front of us, the matrix which has been, you know, pulled over our eyes is that, you know, there's a great force of ahimsa and because of which the British left this country. And if you take the Shastri thing out, you go to Subhash Bose thing, and when Subhash thing comes out, people will know what is not because of that. And the problem is that the truth is not sellable in Europe and America. But the problem is that the ruling class and the elite are essentially, you know, jisko Delhi mein kala angrej kehte hain unko. It's a difficult concept for you to understand in Bombay, but the concept is, you know, I have my outside my skin, I may be a black person, but inside I'm a white person. I'm more white than the British, actually. The body, you know, yes, moves on in Delhi, but the soul is, you know, residing in somewhere in close to the, you know, Central Park of New York City. This is the concept. Right. You I mean, I don't know, but I have not been to the clubs in Bombay, but if you come to clubs in Calcutta and Delhi, I mean these people are like, there's a bandar hota na, bandaron ki tarah se, matlab wo kapde pehante hain angrezo ki tarah. Abhi yaar garmi hai, taiyan London mein nahi pehante aajkal log. तुम ताइया पहन के घूम रहे हो इतनी गर्मी में यहाँ पे.
can say what you want. They're basically aping like monkeys, all these, you know, the Westerners. ये सारे वो बड़े बड़े क्लब जो उनके बना रखे लोगों के अंग्रेजों के जमाने के, तो ये हालत, ये आपका वो जो रूलिंग क्लास का कोई फायदा नहीं है इस चीजों में. तो आई विल नॉट इम्प्यूट मोटिव, पर्सनल मोटिव ऑन, लेट्स से द मिनिस्टर्स कंसर्न, सम ऑफ देम आर वेरी गुड पीपल, बट देन द एंटायर सिस्टम इज नॉट इन फेवर. सो दे कीप ऑन टेलिंग देम ऑल द रॉन्ग थिंग्स, यू नो ये मत करेंगे, नुकसान हो जाएगा, ये एक्सपोज हो जाएगा, वो जाएगा, सब हो जाएगा. एंड सिक्योरिटी इंटेलिजेंस इज अ वेरी सीरियस थिंग. इफ यू एक्सपोज योर ओन ऑपरेशंस एंड सो ऑन सो फोर्थ, देन वी विल हैव प्रॉब्लम इन फ्यूचर. Yes, true. One of the biggest strength of our intelligence machinery is that we are not known to be very well known. सब लोग बात करते हैं कि intelligence, हाँ वो तो CIA वाले करते हैं, वो तो ऐसे वो उनके अड्डे होते हैं. आपको लगता है कि हमारे हमारे लोग क्या बैठ के भगवान राम के भजन गाते हैं क्या, रॉ वाले? ये इनके अड्डे नहीं है क्या? ये लोग नहीं करते क्या टैपिंग शैपिंग? बट हमारी खोपड़ी में तो वो घुसा पड़ा है अमेरिकन फिल्म में देख देख के कि हमारे तो कुछ होता नहीं यहाँ पे. क्यों नहीं होता? सब होता है. So this will expose so many things, and then there is no political benefit to be had now. Suppose if you open the Subhash Bose file, do you think anybody is going to vote for you in Calcutta? No, most people don't care. So what is the फायदा? बे मतलब गंगा लिया, वो किया, वो किया, फिर वो problem होगा, फिर बोलेंगे आप वाजपेयी जी ने file क्यों नहीं खोली? आप खोल रहे हैं आज BJP वाले. Why didn't Mr. Vajpayee did it? Why didn't Mr. Morarji Bhai did it? चलो Morarji Bhai did not like Shastri, leave that story aside. So there will be multiple complications. So what would happen? The end result, the party will not gain politically. And for a politician, the main turn on is the political gain. Yes. अगर ये करने से वोट मिलेगा तो वो काम कर, मैं इनफैक्ट मैं ये पूरे एजेंडे पे चल रहा हूँ, मैं लोगों को ये सेंसिटाइज कर रहा हूँ नीचे तरीके से कि आप पॉलिटिकल क्लास को ये मैसेज कन्वे करो कि आप ये काम करोगे हम आपको वोट देंगे और काम होगा जिस दिन उनको समझ में आ गया. बिकॉज दिस इज द बिगेस्ट टर्न फैक्टर फॉर देम कि अगर सुभाष बोस की फाइल खोलने से मुझे वोट मिलेगा, दे विल डू इट. उन्हें और मतलब किसी से नहीं, उनको वोट से मतलब है. Right. So in the 1960s, there is one more case which is in some ways very similar to the Shastri case, and there is the JFK case, which is clearly another big cover up from all kinds of sides. Nobody has been actually they have not been able to accuse anybody of doing this, and the government has shown the US government has shown no inclination to investigate this properly. There is no chain of custody of all the evidence, and they have sealed the files for 75 years in 1963. So they will be available for viewing in 2038. So in this one case, there is a great lack of transparency. So I find, I mean, in the JFK case, I would say compared to India, they are very much transparent, because there was a Warren Commission, the Supreme Court Chief Justice of America who did an inquiry, and the detailed report, all the photographs of Kennedy's postmortem, all this, you know, head, everything is available now. Then there were, you know, inquiries by the Senate committees and so on and so forth. The case was discussed in great details. And so forth. What happened? What interests me, and what should interest all of us here? The lesson we must learn from, no matter which part of the world they come to us. In the 1991, this Oliver Stone made a movie called JFK. You must have seen. I recommend that you see it. This film. Yes. Essentially, it's based on a conspiracy theory that, you know, JFK was bumped off by somebody within the system, the CIA. The moment, you know, and the film was, you know, nobody took it seriously. All the major newspapers were not covering it, but became a big hit actually. This was sometime before, you know, I think George Bush was still president, and then thereafter, I think, you know, Bill Clinton was running. Bill Clinton was making an issue out of, because he had once, as a young fellow, met JFK, and there was a visual of him shaking hands with him, and so he used it during his campaign to show his linkages to JFK. I see. So when this happened, so there was a great debate in America, and in fact, Robert Gates was the director of CIA. And he made public statement, look, don't put this blame on us, and it is our duty, we will make everything public. So he made a public statement, Robert Gates, the director of CIA in those days. And then American Congress enacted a JFK Records Act, that every document concerning JFK's assassination will be made public in the course of time. So the process was started in 1991, as a result of which they have released almost 98% of records. Only maybe one or some files are in our head, but Americans are properly declassifying. So I thought this could be one model we could follow. We could have a discussion in our parliament, can enact a law that, you know, we will release all papers concerning, you know, the Lal Bahadur Shastri and Subhash Chandra Bose case. And I would recommend, since we're talking about, we can put out a, you know, on in a government, hamara jo government ka jo
गैजेट जो आता है उसमें भी निकाल सकते हैं कि सरकार ये ऑथोराइज कर दे कि जो जो आदमी जो सरकारी अफसर है, खासकर जो इंटेलिजेंस ब्यूरो में काम करता था, आईबी में काम करता था, रॉ में काम करता था, हम उसको ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की सारी धाराओं से मुक्त करते हैं कंसर्निंग सुभाष चंद्र बोस। सब बता दो आप, हमें कोई टेंशन नहीं, हम कोई आपकी पेंशन नहीं रोकने वाले, क्योंकि उनको तो ये होता है कि हमारी पेंशन रोक देंगे लोग, हमें तंग करेंगे, हैरेस करेंगे बाद में। तो गवर्नमेंट उनको ऑथोराइज कर दे कि आपको हम और चीज़ के लिए नहीं बोलेंगे आपको, बट एनी थिंग यू नो अबाउट सुभाष चंद्र बोस इट इज़ इन मैटर ऑफ नेशनल इंटरेस्ट, इट इज ऑल पैरामाउंट। और वैसे भी हम लोग गांधी जी के फॉलोअर, हम तो सब तो झूठ बोलते नहीं, हम लोग तो वो तो बार बार लिखने चाहिए आपको हर जगह में कि हम तो सत्य में जयते हमारे देश का नारा है, हमारा तो सत्य और अहिंसा पे तो हमारा देश खड़ा हुआ है, दो पिलर्स के ऊपर। तीसरा पिलर आपका ब्रह्मचर्य है, उस पर भी कभी बातें बात करेंगे। तो पॉइंट है कि हम लोग को सच्चाई हमने बोलनी, हम तो झूठ बोलेंगे नहीं, हम सच बोलते हैं हम लोग। वो पूरा गाना था ना मनोज कुमार का, वो गाना था वो लंदन में जाके वो लड़की को सीधी बातें बोलता है कि जीरो दिया मेरे भारत ने, वो ऐसा देश है जहाँ पे सच बोलते हैं, याद है? एक बड़ी पुरानी फिल्म आई थी मनोज कुमार की, दैट्स कंप्लीटली नॉनसेंस। उसको पता ही नहीं था कि भारत में इतने कांड उस टाइम पे क्या कांड हो रहे थे, मतलब प्रोपेगेंडा सॉन्ग। देन यू फ्री देम ऑफ द ओथ ऑफ सीक्रेसी, टेल देम हूएवर यू फील लाइक गो टू एनी मीडिया हाउस इन द नेम ऑफ, टेक महात्मा गांधी जी नेम एंड से द ट्रुथ, वी विल नॉट बग यू। फिर मैं दिखाता हूँ आपको दर्जे में ना केस खुला इन लोगों का, इनको इनके ही जाले में फंसाओ। ये जाला जो हम पे डाल करके ये लोग जो नोबेल प्राइज के चक्कर में ये लोग लगे हुए हैं, पंडित जी का नाम 11 बार गया था नोबेल प्राइज में, नहीं मिला उनको, महात्मा गांधी को भी नहीं मिला नोबेल पीस प्राइज। अभी लोगों को ये ख्वाब कि इनको मिल जाएंगे, जब चाचा को नहीं मिला तुम किस खेत की मूली हो, सोचने की बात है ना। ये जो अंदर दिल में जो चाह है ना कि मैं वहां जाऊं, वहां पे वो गोरी चमड़ी वाले तालियां मारे मेरे नाम देकर के, ये उससे जरा बड़ा नुकसान इस देश को हुआ है कि मेरे दिल में बड़ी तकलीफ होती है जब मैं सुनता हूं कि साहब वो होलोकॉस्ट में उन्होंने नाजी जर्मनी ने उन्होंने ज्यूज को मारा है, तकलीफ होती है। लेकिन मेरे दिल में तकलीफ ज्यादा तब होती है जब मैं सुनता हूं कि हमारे कैसे मारा गया था, कि लाहौर के किले में हमें कैसा टॉर्चर किया गया था, दिल्ली में कैसा टॉर्चर होता था, दिल्ली में लोग कैसे मारा जाता था। बिकॉज मेरा प्रॉब्लम है ना कि मेरे पास तो इंडियन पासपोर्ट है, अब ये जो साहब लोग जो बैठे हैं जो उनका शरीर यहाँ और आत्मा वहाँ घूम रही, उनकी आत्मा तो उस पर भी चली जाती है कि साहब वो तो बड़ा अनर्थ हो गया वहाँ पे यूरोप में, तुम सारे यूरोपियन हो गया, यहाँ की बात करो पहले। तो दैट इज वी हैव टू ब्रिंक अबाउट, आई एम नॉट एंटी वेस्ट, आई एम 100% प्रो वेस्ट, बिलीव मी। British also, I like fish and chips actually a lot, actually, among other things. So nothing against them. I have friends in America and England who are supporting me, and I talk like this when I go there. They don't mind. Nobody minds it. In Subhash Bose's case, Americans have been very helpful to me. I see. British also. I mean, we wrote to them concerning documents. They're very helpful in Australia, England, America. No problem. ये आपके साथ अहिंसा के पुजारी की प्रॉब्लम होती है, पहले यहाँ जो ये सत्य हिंसा की जो बातें करते हैं और अपना एजेंडा उन्होंने और चला रखा लोगों को। सो वी नीड टू ब्रिंग अबाउट अ पैराडाइम शिफ्ट रादर देन डिस्कसिंग व्हाट हैपेंड टू शास्त्री एंड व्हाट हैपेंड इन फास्ट एंड अदर, व्हाट नीड्स टू बी हैपनिंग टुडे, रिलीज अ गॉडडैम फाइल्स हियर एंड देन टॉक टू रशियंस अबाउट इट। आर यू होपफुल दैट वी विल फाइंड क्लोजर ऑन दिस टॉपिक? What I'm hopeful about is one simple step about thinking what you and I are doing today, this was not feasible even 2 years ago. Yeah. We are talking, discussing, and through you, you know, your platform, the message will go to so many thousands and even more lakhs of people in the course of time. They'll become more aware. So it probably will be a chain reaction. People are more aware today. And people system would know that these people are getting, you know, heard everywhere. You can't brush me off. I go to, you know, I've lectured in IITs, MIT Boston, London Business School. This is not 1970s. This is not Indira Gandhi's time. कि मैं नेताजी पे इंक्वायरी करूंगा, आप मेरे पीछे आईबी को लगा दोगे, लगा के दिखाओ। ये वो टाइम नहीं रहा, वो चले गए आपके वो गुड ओल्ड डेज के पीएम के इंटरव्यू छपेंगे प्लेबॉय मैगजीन में, किसी को पता चलेगा नहीं भारत के अंदर। वो टाइम नहीं है। Yeah, those days are gone now. So time for it. The social media has been very, very, very useful, and thank God, thank Americans for it, because they created this tool to enable that you and I, YouTube and all this Facebook and Twitter, we can talk to each other, we can share our views. यही अगर tool इन लोग के हाथ में होते, इनके ये जो गांधी भक्त हैं, ये आप मुझे बोलने नहीं देंगे, आपको मुझे सेंसर कर देंगे,
I'm pakka in favor of ki these control of these tools should remain with those people. They will let you speak. Ye aapko bolne nahi denge aapko wo log. Right. Dogri baat karte hai na. On one hand you are talking about ki hum log ko to sachai aur humne truth ko non violence ko hum logon ne phailana hai puri duniya mein. Apne tum desh ki file tum khol rahe ho apne itne important cases ke bare mein. To complete hypocrisy. Yes, on with regard to this case, yes. Yes. I'm a patriot. I mean, if you talk, we start talking about Kashmir others, I'm 100% in favor of my own government. Absolutely. Absolutely. बिल्कुल हम पूरे पेट्रियट हैं वहाँ पे फिर गवर्नमेंट चाहे कांग्रेस की चाहे बीजेपी हो चाहे कोई भी हो जो देश की सुरक्षा के मामला है वहाँ 100% नेशन का मैं कुछ नहीं करूंगा लेकिन इस इशू में no compromise. लाल बहादुर शास्त्री और सुभाष चंद्र बोस भी इस देश के प्रधानमंत्री और इस देश का मेन आदमी था उसके बारे में आई विल नॉट टेक एनी नॉनसेंस फ्रॉम एनी बॉडी हू सिटिंग इन द गवर्नमेंट राइट नाउ बिकॉज दैट इज इन माई माइंड दैट इज ऑल्सो नेशनल इंटरेस्ट सो आई वी नॉट एंटी एस्टैब्लिशमेंट आई एम नॉट एंटी आई एम 100% प्रो एस्टैब्लिशमेंट whether it's Congress or BJP, 100% state, jo hamara country kar raha, I'm fully favoring it, in at least in, no. But this point pe mujhe problem hai. Right. Yeah. Chali Anuj ji, thank you so much for this discussion. Very interesting. Thoda sa mera gala aaj kharaab hai, mera thoda sa gale mein kharaash ho rahi hai. No issue, that's fine. ठीक है उसमें और नेताजी का 23rd उनका जनवरी को उनका बर्थ एनिवर्सरी है और ये 125th ईयर है सुभाष बोस का दिस इज 125th ईयर एंड दिस इज ऑल्सो 75th year of India's independence and already government is celebrating it they are putting up a lot of you know hoardings etc freedom fighters Gandhi ko 90% face mil raha lekin so this is anyhow this year we have to discuss so this is the best time to discuss Subhash Chandra Bose absolutely so I look forward to joining you again on Netaji issue so that will be fantastic because through you because you have such fantastic audience you know so we can connect and convey our words our thoughts and this will be our contribution to this national cause Absolutely. Let us discuss Netaji next. Thank you very much. Bye-bye. Thank you. Thank you so much. Thank you. Good day, everybody.